ପିଏସ୍ସି ସିରିଜ୍ରେ ଆମେ ଡିସ୍କସ୍ କରିବା ଯେ ଫିଜିକ୍ସରେ ଆପଣ କ'ଣ ସବୁ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଜିନିଷକୁ ପଢ଼ିବେ। ତ ଏଇଟା ଆମର ସମରାଇଜ୍ ଭିଡ଼ିଓ ହେବ, ଯେଉଁଟାକି ପେନ୍ ଡ୍ରାଇଭ୍ କୋର୍ସ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଦିଆଯିବ। ଏବଂ ତା ଛଡ଼ା ବାକି ସମସ୍ତ ଆମର ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବର୍ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓଟା ଫ୍ରିଲି ଆଭେଲେବୁଲ୍ ହେବ। ସୋ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଅ ସମରି ଭିଡ଼ିଓ ଅଫ୍ ଆୱାର ନୋଟ୍ସ, ଆମର ଯେଉଁ ନୋଟ୍ସ ଅଛି, ସର୍ଟ ନୋଟ୍ସ, ତା'ର ସମରି ଭିଡ଼ିଓ। ଓକେ, ଦେଖନ୍ତୁ, ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଏ ଫ୍ରି ଭିଡ଼ିଓ। ଏମିତି ଆମର କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ପେଡ୍ କୋର୍ସ ଅଛି। ଫ୍ରି ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମେ ଦେଖନ୍ତୁ ସବୁ ଜିନିଷକୁ ବହୁତ ସର୍ଟରେ ଡିସ୍କସ୍ କରିବା, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କର ଏକ୍ଜାମ୍ ପୂର୍ବରୁ ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ କ'ଣ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ପୋର୍ସନ୍ ପଢ଼ିକି ଯିବେ ତା ପାଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ହେଲ୍ପ କରିବ। ଆଣ୍ଡ ଯେଉଁମାନେ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ପେନ୍ ଡ୍ରାଇଭ୍ କୋର୍ସ ନେଇଛନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ବି ଜିନିଷକୁ ସମରାଇଜ୍ କରିବା ପାଇଁ ହେଲ୍ପ କରିବ। ତ ଯଦି ଯେଉଁମାନେ ଆମର କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ପେନ୍ ଡ୍ରାଇଭ୍ କୋର୍ସ ନେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ତାଙ୍କୁ ଆମର ଅଲଗା ମେଟେରିଆଲ୍ ଅଛି, ଷ୍ଟଡି ମେଟେରିଆଲ୍ ଯେଉଁ ଅଛି, ଏଇ ଷ୍ଟଡି ମେଟେରିଆଲ୍ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ କରାଯିବ। ଯେଉଁ ଷ୍ଟଡି ମେଟେରିଆଲ୍ରେ କି ଟୋଟାଲ୍ ଆମେ କନ୍ସେପ୍ଟ ୱାଇଜ୍ ସବୁ ଡିଭାଇଡ଼ କରୁଛୁ, ଯେମିତିକି ଫିଜିକ୍ସରେ 23ଟା କନ୍ସେପ୍ଟରେ ଡିଭାଇଡ଼ କରାଯାଇଛି, ସେମିତି କେମିଷ୍ଟ୍ରିକୁ ଟୋଟାଲ 37ଟା କନ୍ସେପ୍ଟରେ ଡିଭାଇଡ଼ କରାଯାଇଛି। ଆଣ୍ଡ ବାୟୋଲୋଜିକୁ ଟୋଟାଲ ଆମେ 23ଟା କନ୍ସେପ୍ଟରେ ଡିଭାଇଡ଼ କରିଛୁ। ତ ପୁରା ଡିଟେଲ୍ସରେ ଫିଜିକ୍ସ, କେମିଷ୍ଟ୍ରି, ବାୟୋଲୋଜି ସବୁ ଅଛି, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ୱେରେ ସବୁ ଆମର ଷ୍ଟଡି ମେଟେରିଆଲ୍ କରାଯାଇଛି। ଆପଣ ଆମର କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଷ୍ଟଡି ମେଟେରିଆଲ୍, କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ପେନ୍ ଡ୍ରାଇଭ୍ କୋର୍ସ ନେଇପାରିବେ। ତା ଛଡ଼ା ଓପିଏସ୍ସିର କୌଣସି ବି ଏକ୍ଜାମ୍ ଯଦି ଦେଉଛନ୍ତି, ସିଭିଲ୍ ସର୍ଭିସ୍ ହେଲା, ଏଏସ୍ଓ ଏକ୍ଜାମ୍ ହେଲା, ବା ଇଡବ୍ଲ୍ୟୁ ଏକ୍ଜାମ୍ ହେଲା, ଆପଣ ଆମର ଟେଷ୍ଟ ସିରିଜ୍ ମଧ୍ୟ ଜଏନ୍ କରିପାରିବେ। ଚାଲନ୍ତୁ ଆମେ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓରେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ଫିଜିକ୍ସର ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଯେଉଁ ଟପିକ୍ ଆପଣ କଭର୍ କରିବା କଥା ଏକ୍ଜାମ୍ ପୂର୍ବରୁ। ତ କୌଣସି ବି କୋର୍ସ ନେବା ପାଇଁ ଆପଣ ସ୍କ୍ରିନ୍ ଉପରେ ଦିଆଯାଇ ଥିବା ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ନମ୍ବରରେ କଣ୍ଟାକ୍ଟ କରିକି ଆପଣ ଡିଟେଲ୍ସ ଜାଣିପାରିବେ। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟପିକ୍ ଆମେ ଦେଖିବା ଫିଜିକ୍ସରେ ୱାର୍କ। ୱାର୍କ କ'ଣ? ୱାର୍କ ମାନେ ଆପଣ ଜାଣିଥିବେ ହେଲା କୌଣସି କାମ, ହେଲା କାର୍ଯ୍ୟ ଯେଉଁଟା ଆମେ କହିଥାଉ। ୱାର୍କ ଇଜ୍ ସେଟ୍ ଟୁ ବି ଡନ୍ ଇଫ୍ ଫୋର୍ସ ଆକ୍ଟିଂ ଅନ୍ ଏ ବଡି ଇଜ୍ ଏବୁଲ୍ ଟୁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୁଭ୍ ଇଟ୍ ଥ୍ରୁ ସମ୍ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଇନ୍ ଦ ଡିରେକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଦ ଫୋର୍ସ। ଓକେ, ସୋ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ୱାର୍କ ଡନ୍ କେତେବେଳେ ହୁଏ? ୱାର୍କ ଇଜ୍ ସେଟ୍ ଟୁ ବି ଡନ୍, କାମ କେତେବେଳେ ହୁଏ? ଯେତେବେଳେ ଗୋଟେ ଫୋର୍ସଟେ ତା ଉପରେ ପଡ଼ୁଛି, କୌଣସି ଗୋଟେ ବଡି ଉପରେ ଫୋର୍ସ ପଡ଼ୁଛି, ଆଣ୍ଡ ସେ ଫୋର୍ସ ଦ୍ୱାରା ବଡି କୌଣସି ଗୋଟେ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସକୁ ମୁଭ୍ କରିପାରୁଛି, ହେଲା, ଏବଂ କେଉଁ ଡିରେକ୍ସନ୍, ସମ୍ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଇନ୍ ଦ ଡିରେକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଦ ଫୋର୍ସ, ମାନେ ଯେଉଁ ଡିରେକ୍ସନ୍ରେ ବଳ ପ୍ରୟୋଗ ହେଉଛି ବା ଫୋର୍ସ ପଡ଼ୁଛି, ସେଇ ଡିରେକ୍ସନ୍ ଯଦି କିଛି ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ମୁଭ୍ କରିବ ଦେନ୍ ଆମର ୱାର୍କ ହେବ ବୋଲି ବା କାର୍ଯ୍ୟ ହେଲା ବୋଲି ଧରାଯାଏ। ମାନେ ସେଥିପାଇଁ ଡବ୍ଲ୍ୟୁ ଇକ୍ୱଲ୍ସ ଟୁ ଏଫ୍ ଏସ୍, ହେଲା, ଏଫ୍ ଇନ୍ ଟୁ ଏସ୍, ଫୋର୍ସ ଇନ୍ ଟୁ ଏସ୍ ମାନେ ହେଲା ଡିସ୍ପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ, ହେଲା, କ୍ଲିଅର୍, ଏଫ୍ ଡଟ୍ ଏସ୍, କ୍ଲିଅର୍, ଏଫ୍ ଏସ୍ କସ୍ ଥିଟା ହୋଇଥାଏ, ଏଫ୍ ଡଟ୍ ଏସ୍, ଆପଣ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଥିବେ, ବଟ୍ ଆମେ ସିମ୍ପଲି ମନେ ରଖିବା ୱାର୍ ଇକ୍ୱଲ୍ସ ଟୁ ଫୋର୍ସ ଇନ୍ ଟୁ ଡିସ୍ପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ, ଆଣ୍ଡ ସେମ୍ ଡିରେକ୍ସନ୍ରେ ବି ହେବା କଥା, ଆଜ୍ ପର୍ ଫୋର୍ସ, ନହେଲେ ଆପଣଙ୍କର ୱାର୍କ ମାଇନସ୍ ହୋଇଯିବ, ବୁଝିପାରିଲେ, ମାଇନସ୍ରେ ଆସିବ, କ୍ଲିଅର୍। ତ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ମୋର୍ ସାଇଣ୍ଟିଫିକ୍, ସ୍କେଲାର୍ ଫ୍ୟାକ୍ଟର୍, କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ସବୁ ଅଛି, ଆପଣ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଥିବେ, ମୁଁ ସେତିକି ଡିଟେଲ୍ସ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣଙ୍କର ଏଥିରେ ଯିବି ନାହିଁ, ଅଲରେଡ଼ି ପେନ୍ ଡ୍ରାଇଭ୍ କରୁଛି, ସେସବୁ ଜିନିଷ ଆପଣ ପଢ଼ିଥିବେ। ଏନର୍ଜି ଦେଖନ୍ତୁ, ୱାର୍କ ବୁଝିପାରିଲେ, ହଁ, ୱାର୍କର ଏସ୍ଆଇ ୟୁନିଟ୍ କ'ଣ? ଜୁଲ୍, ହେଲା, ଯେହେତୁ ଆମେ ଜେନେରାଲ୍ ଷ୍ଟଡିଜ୍ ପର୍ସପେକ୍ଟିଭ୍ରୁ ପୁରା ଇଜି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ କେମିତି ଆସିଥାଏ ସେସବୁ ଜିନିଷ ଡିସ୍କସ୍ କରିଛୁ, ତ ମୁଁ ବେଶୀ ଡିଟେଲ୍ସରେ ଯାଉନି, ହେଲା, କ୍ଲିଅର୍। ତ ୱାର୍କର ଏସ୍ଆଇ ୟୁନିଟ୍ ହେଲା ଜୁଲ୍। ସେମିତି ଏନର୍ଜି ଗୋଟେ କ'ଣ? ସ୍କେଲାର୍ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି, ୱାର୍କ କିନ୍ତୁ ଗୋଟେ ଭେକ୍ଟର୍ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି, ହେଲା, ବିକଜ୍ ଏଟା ଡିରେକ୍ସନ୍ ଅଛି, ଆଣ୍ଡ ଏନର୍ଜି ହେଲା ସ୍କେଲାର୍ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି, ଆଣ୍ଡ ତା'ର ବି ୟୁନିଟ୍ ହେଲା ଜୁଲ୍, ଆଣ୍ଡ ଦ ସମ୍ ଅଫ୍ ଅଲ୍ କାଇଣ୍ଡସ୍ ଅଫ୍ ଏନର୍ଜି ଇନ୍ ଏନ୍ ଆଇସୋଲେଟେଡ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ରିମେନ୍ସ କନ୍ଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଆଟ୍ ଅଲ୍ ଟାଇମ୍। ସବୁବେଳେ ତା'ର ଯେଉଁ ଅଲ୍ ଫର୍ମ ଅଫ୍ ଏନର୍ଜି ଅଛି ଆଇସୋଲେଟେଡ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ର, ସେଟା କନ୍ଷ୍ଟାଣ୍ଟ ରହିଥାଏ, ଆଣ୍ଡ ଏହାକୁ ଆମେ ଲ ଅଫ୍ କଞ୍ଜର୍ଭେସନ୍ ଅଫ୍ ଏନର୍ଜି କହିଥାଉ। ଏତିକି କନ୍ସେପ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଏନର୍ଜିର। ପାୱାରର କ'ଣ ସବୁ କନ୍ସେପ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ? ପାୱାରର ୟୁନିଟ୍ ହେଲା ୱାଟ୍। ତାପରେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ କ'ଣ ଆସିଥାଏ? ୱାନ୍ ୱାଟ୍ ଆୱାର କେତେ? ୱାନ୍ ୱାଟ୍ ଆୱାର ହେଲା କେତେ ଜୁଲ୍ ବୋଲି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆସିଥାଏ, 3600 ଜୁଲ୍। 1 କିଲୋୱାଟ୍ ଆୱାର ହେଲା କେତେ ଜୁଲ୍? 3.6 × 10^6 ଜୁଲ୍, ହେଲା, କ୍ଲିଅର୍। ତାପରେ 1 ହର୍ସ ପାୱାର ମାନେ କେତେ ୱାଟ୍? 746 ୱାଟ୍। ଏମିତି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଆପଣଙ୍କର କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆସିଥାଏ ପାୱାରରୁ। ତାପରେ ଗ୍ରାଭିଟେସନ୍ ଚାପ୍ଟର କ'ଣ ସବୁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆସିଥାଏ, ବହୁତ ସର୍ଟରେ ସବୁ ଜିନିଷ ଅଛି। ଡିଟେଲ୍ସରେ କିନ୍ତୁ ଆମର ଡିଟେଲ୍ସ, ଆମର ଯେଉଁ ବହି ଅଛି, ଆମର ଯେଉଁ ଷ୍ଟଡି ମେଟେରିଆଲ୍ ଅଛି, ଡିଟେଲ୍ସ ସବୁ ଜିନିଷ ସେଥିରେ ଲେଖା ହେଇଛି। ତ ସେଇ ଷ୍ଟଡି ମେଟେରିଆଲ୍ ପେନ୍ ଡ୍ରାଇଭ୍ କୋର୍ସରେ ହିଁ ପଢ଼ା ହେଇଛି, ପୁରା ଡିଟେଲ୍ସ ସବୁ ଜିନିଷ ଅଛି ସେଥିରେ, ହେଲା, କ୍ଲିଅର୍। ଆଣ୍ଡ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଓନ୍ଲି ଆଭେଲେବଲ୍ ଇନ୍ ହାର୍ଡ଼ କପି, ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆପଣ ଓନ୍ଲି ହାର୍ଡ଼ କପି ହିଁ ନେଇପାରିବାର, ଆମର ଯେଉଁ ଡିଟେଲ୍ ମେଟେରିଆଲ୍ ତା'ର ସଫ୍ଟ କପି ମିଳିବ ନାହିଁ। କିନ୍ତୁ ଆମର ଯେଉଁ ଯେଉଁ ସର୍ଟ ନୋଟ୍ସ ଅଛି, DCS, GS ସର୍ଟ ନୋଟ୍ସ, ଏହାର ମୁଁ ସଫ୍ଟ କପି ଆମର ଟେଲିଗ୍ରାମ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରିଦେବି, ହେଲା, କ୍ଲିଅର୍। ତା'ପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଗ୍ରାଭିଟେସନ୍ରେ କ'ଣ ସବୁ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଜିନିଷ ଅଛି। ଗ୍ରାଭିଟେସନ୍, ଏଭ୍ରି ବଡି ଇନ୍ ଦିସ୍ ୟୁନିଭର୍ସ ଆଟ୍ରାକ୍ଟ ଅଦର ବଡି, ସମସ୍ତେ ୟୁନିଭର୍ସରେ ଥିବା ପ୍ରତ୍ୟେକ ଅନ୍ୟ ବଡିମାନଙ୍କୁ ଆଟ୍ରାକ୍ଟ କରିଥାନ୍ତି। ଦିସ୍ ଇଜ୍ କଲ୍ଡ ଫୋର୍ସ ଅଫ୍ ଗ୍ରାଭିଟେସନ୍, ଯେଉଁ ଫୋର୍ସ ଦ୍ୱାରା ଆଟ୍ରାକ୍ଟ କରିଥାନ୍ତି, ଦ୍ୟାଟ୍ ଫୋର୍ସ ଇଜ୍ ନନ୍ ଏଜ୍ ଫୋର୍ସ ଅଫ୍ ଗ୍ରାଭିଟେସନ୍। ଆଣ୍ଡ ଗ୍ରାଭିଟେସନାଲ ଫୋର୍ସ ଅଫ୍ ଅର୍ଥକୁ କୁହାଯାଇଥାଏ ଗ୍ରାଭିଟି। ଅର୍ଥର ଗ୍ରାଭିଟେସନାଲ ଫୋର୍ସକୁ କ'ଣ କୁହାଯାଇଥାଏ? ଗ୍ରାଭିଟି କୁହାଯାଇଥାଏ,
एंड द एक्सेलरेशन प्रोड्यूस्ड इन ए बॉडी ड्यू टू फोर्स ऑफ ग्राविटी इज कॉल्ड एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी जार वैल्यू है 9.8 मीटर पर सेकेंड। तो कौन सी बॉडी रे जो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होता है ग्राविटी जो दैट इज नोन एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी 9.8 मीटर पर सेकेंड तार वैल्यू। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी इज इंडिपेंडेंट। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी कहारी उपरे कहारे शेप साइज मास उपरे डिपेंड करे नाही, एटा सबले कांस्टेंट थाए। एंड एस्केप वेलोसिटी आप समस्त जानिथिबे, एटा गोटे इंपोर्टेंट क्वेश्चन हे पारे ओपीएससी एग्जाम रे। एस्केप वेलोसिटी इज मिनिमम वेलोसिटी विथ व्हिच एन ऑब्जेक्ट जस्ट क्रॉसेस द अर्थ ग्रेविटेशनल फील्ड एंड नेवर रिटर्न। जो वेलोसिटी रे जदी गोटे गोटे ऑब्जेक्ट अर्थ रो ग्राविटेशनल फील्ड को क्रॉस करिवो एंड आउ केबे वापस आसीबो नाही, दैट इज नोन एज एस्केप वेलोसिटी। अर्थ रो एस्केप वेलोसिटी हला 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड, किंतु मून रो एस्केप वेलोसिटी 2.4 किलोमीटर पर सेकेंड। काहे कि बिकॉज मून रो ग्राविटी कम, ग्राविटेशनल अट्रैक्शन कम, सो ड्यू टू लो एस्केप वेलोसिटी देयर इज नो एटमोस्फेयर ऑन द मून। जेतु एस्केप वेलोसिटी यार बहुत कम अछि सेइतिपई मून रो कोनो एटमोस्फेयर मध्ये न थाए। क्वेश्चन आसीले आपण जानि लेखि परिबाकु काहीक मून एटमोस्फेयर न थाए, आंसर होगा ड्यू टू लो एस्केप वेलोसिटी। क्लियर? देन तापर देखते वैल्यू ऑफ जी, ये जो जी माने कौन एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी, वैल्यू ऑफ एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी और वैल्यू ऑफ जी डिक्रीजेस विद हाइट। जितकी हाइट ऊपर को जीवे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी कमी जीवो हला, या फिर जितकी डेप्थ को जीवे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी कमीबो। क्लियर? बुझिपारे तले माने ग्राउंड रे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी सबसे बेसी बोली एडी कहा जायछि। एंड आउ जदि आम आउ डिटेल देखा तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी सब मैक्सिमम है पोल्स रे और तो सरफेस रे कोटि मैक्सिमम। एमे देखिले आम ये देखिले सरफेस सब मैक्सिमम, ऊपर को गले भी कम हम, तल को गले भी कम हम, किंतु अर्थ रो सरफेस रे कोटि सब मैक्सिमम, पोल रे सब मैक्सिमम। बिकज आम अर्थ टाइम चैप्टा होगी थाए है, बुझिपारे पूरा तो एमती नहीं बट अभिनंद एमती चैप्टा होगी थाए। तो पोल रो डिस्टेंस फ्रॉम दिस सेंटर कम एवं इक्वेटर रो जो गोटे पॉइंट रे सेंटर रो डिस्टेंस बेसी, से जी कौटी बेसी हे जो डिस्टेंस कम। तो ग्राविटेशन एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी मैक्सिमम है पोल्स रे एंड मिनिमम है इक्वेटर रे। एंड जी डिक्रीज ड्यू टू रोटेशन ऑफ अर्थ। जी कहीं डिक्रीज होता है कहीं अर्थ रोटेट करुच्छे से जी डिक्रीज ही जाए, जमी आम तौक आसवा पोल रू तौक आसवा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी डिक्रीज ही जाए। एंड एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी डिक्रीज इज इफ एंगुलर स्पीड ऑफ द अर्थ इंक्रीज। जब स्पीड बढ़ो देन एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी डिक्रीज हे, एंगुलर स्पीड बढ़िले एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी डिक्रीज हे। एंड इनक्रीज इफ एंगुलर स्पीड ऑफ द अर्थ डिक्रीजेस। जब एंगुलर स्पीड ऑफ द अर्थ माने डिक्रीज हे तो ग्राविटेशनल एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी बढ़ो। मन रखु स्पीड बढ़िले ग्राविटी कमिबो हला। तो जी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू स्पीड ऑफ द एंगुलर स्पीड ऑफ द अर्थ, इनवर्सली प्रोपोर्शनल, बढ़िले कमिबो कमिले बढ़िबो। तापर देखंतु एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी एट द मून इज 1/6 ऑफ द अर्थ। अर्थ रे जति की एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी मून रहला 1/6 ऑफ द अर्थ। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्राविटी ऑफ मून इज 1/6 ऑफ द अर्थ। सो द वेट ऑफ ए पर्सन ऑन द सरफेस ऑफ द मून विल बी 1/6 ऑफ द एक्चुअल लोड ऑफ द अर्थ। माने जदि 36 केजी गोटे मनीषर वेट अच्छी एठी आमर अर्थ रे, ताले मून रे केते हबो, मून रे हबो 1/6 इनटू 36 माने 6 केजी ओनली, बुझिपारे 6 केजी तार वेट हबो। क्लियर? देन नेक्स्ट चैप्टर ला सैटेलाइट। सैटेलाइट चैप्टर कोन कोन इंपोर्टेंट क्वेश्चन आसी थे। सैटेलाइट्स आर नेचुरल और आर्टिफिशियल बॉडीज रिवॉल्विंग अराउंड ए प्लानेट अंडर इट्स ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। तो सैटेलाइट गुड़ा कौन नेचुरल या फिर आर्टिफिशियल बॉडी। नेचुरल सैटेलाइट भी अच्छी जमी है आम मून एंड आर्टिफिशियल सैटेलाइट भी अच्छी लाइक पीएसएलवी जीएसएलवी थ्रू आम जो छाड़ूचे है। तो आर्टिफिशियल सैटेलाइट गुड़ाक बहुत नेचुरल या फिर मैनमेड हो पारे। एगुड़ाक सब कौन एगुड़ाक जो गुड़ाक कि प्लानेट चारिपटे रिवल्व करुँच रिवल्व कर प्लानेट ग्राविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो रिवल्व कर। तो मून्टा है गोटे नेचुरल सैटेलाइट एंड इनसाट बी है गोटे आर्टिफिशियल सैटेलाइट ऑफ द अर्थ। पीरियड ऑफ रेवोल्यूशन ऑफ सैटेलाइट के पीरियड ऑफ रेवोल्यूशन ऑफ सैटेलाइट जोटा कि आम अर्थ सरफेस पाखे बुलू दैट इज 1 hour एंड 24 मिनिट्स बट 30 एक्चुअली यहाँ 34 ना 84 मिनिट्स हम। 1 hour तो 60 मिनिट है प्लस 24 मिनट मैंने 84 मिनिट्स हम। तो पीरियड ऑफ रेवोल्यूशन ऑफ सैटेलाइट नियर रिवॉल्विंग नियर द अर्थ सरफेस 84 मिनट बा 1 hour 24 मिनिट्स। नेक्स्ट है जियो स्टेशनरी सैटेलाइट दैट दोज आर सैटेलाइट्स विच रिवॉल्व्स अराउंड द अर्थ एट ए हाइट ऑफ 36,000 किलोमीटर अप्रॉक्सिमेटली। एंड टाइम पीरियड ऑफ रोटेशन ऑफ जियो स्टेशन सैटेलाइट अराउंड 24 hours पूरा अर्थ रोटेशन सहित सामान। द अर्थ रोटेट्स ऑन इट्स एक्सिस फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट एटा मन रखु एंड द रोटेशन मेक्स द सन एंड द स्टार्स अपीयर टू मूविंग अक्रॉस द स्काय फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट। जेहतु अर्थ
वेस्ट टू वेस्ट रोटेट करुच्छे तो समस्त मुवमेंट लाइक सन एंड स्टार आमको ईस्ट टू वेस्ट भाया देखाए। ये जिओसिंक्रोनस सैटेलाइट कौन? जिओसिंक्रोनस सैटेलाइट इज ए सैटेलाइट इन जिओसिंक्रोनस ऑर्बिट विथ एन ऑर्बिटल पीरियड द सेम एज द अर्थ रोटेशन पीरियड। तो जिओसिंक्रोनस ऑर्बिटर भी ऑर्बिटल पीरियड 24 आवर थे, दैट इज द अर्थ रोटेशन पीरियड। नाउ ए स्पेशल केस ऑफ जिओसिंक्रोनस सैटेलाइट इज द जिओ स्टेशनरी सैटेलाइट विच एज ए जिओ स्टेशनरी ऑर्बिट। जिओ स्टेशनरी सैटेलाइट कौटा जार जिओ स्टेशनरी ऑर्बिट थाए। ओके, दैट इज ए सर्कुलर जिओ सिंक्रोनस ऑर्बिट डायरेक्टली अबव द अर्थ इक्वेटर। अर्थर इक्वेटर उपर गोटे सर्कुलर जिओ सिंक्रोनस ऑर्बिट थाए। देन जिओ स्टेशनरी सैटेलाइट कहीं यूज होता है, कौन पर यूज होता है? जिओ स्टेशनरी सैटेलाइट इज यूज टू टेलीकास्ट टीवी प्रोग्राम्स फ्रॉम वन पार्ट ऑफ द वर्ल्ड टू अनदर, एज वेल एज जिओ स्टेशनरी सैटेलाइट वेदर फोरकास्टिंग यूज होता है एंड फ्लोट्स एंड ड्रॉट को प्रेडिक्ट करने यूज होता है। देन पोलार सैटेलाइट कौन? पोलार सैटेलाइट आर दो सैटेलाइट विच रिवॉल्व अराउंड द अर्थ इन ए पोलार ऑर्बिट एट ए हाइट ऑफ 800 किलोमीटर अप्रोक्सीमेटली एंड तांकर टाइम पीरियड था 84 मिनट्स बिकज ये आम देखी जोटा है सरफेस पाखे बुलूची है दैट्स वाय 84 मिनिट्स था। नेक्स्ट इंपोर्टेंट चैप्टर ला एटॉमिक एंड न्यूक्लियर फिजिक्स। एथेर देखंतो कैथोड रे एंड एनोड रे एक्सपेरिमेंट आपण जानिथिबे। कैथोड रे कोन? कैथोड को के डिस्कवर करथला क्वेश्चन आसी पारे। कैथोड रे जो डिस्कवर्ड बाय विलियम क्रूक, सर विलियम क्रूक। एंड कैथोड रे प्रॉपर्टी कोन? जे स्ट्रेट लाइन रे ट्रैवल करथा, फ्लोरेसेंस प्रोड्यूस करथा एंड थिन फॉइल को पेनिट्रेट करके जाए, थिन फॉइल मेटल को पेनिट्रेट करथा एंड बोथ इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड को डिफ्लेक्ट मध्ये करथा एंड तार वेलोसिटी रेंज ला 130 to 110th ऑफ द वेलोसिटी ऑफ लाइट कैथोड रे रो। यदि आम एनोड रे पॉजिटिव कैनाल रे विषय डिस्कस करवा है तो या पॉजिटिव कैनाल रे को डिस्कवर करते गोल्डस्टाइन। पॉजिटिव रे कंसिस्ट ऑफ पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल एंड दिज रेज ट्रैवल इन ए स्ट्रेट लाइन एंड दिज रेज आर डिफ्लेक्टेड बाय इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक पार्टिकल। जमी एटा इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक पार्टिकल डिफ्लेक्ट होता है यहाँ भी होटा स्ट्रेट लाइन एटा भी जाए है दिज आर पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल, पॉजिटिव रेज आर पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल। क्लियर? गोल्डस्टाइन डिस्कवर करते एंड दिज रेज कैन प्रोड्यूस आयोनेसन इन गैस। ये पॉजिटिव रे बा कैनाल रे आयोनेसन करपे गैसेस रो। एक्सरे विषय जब डिस्कस करवा, एक्सरेज आर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव विथ वेवलेंथ रेंज 0.1 ampere to 100 ampere। तो एक्सरे रेंज के वेवलेंथ रेंज एति 0.1 ampere to 100 ampere है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स गुड़ाक। नाउ रोएंड जेन या डिस्कवर करते एंड सेटलाइन ये जाए फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट शो करता है एंड जदि लॉन्ग एक्सपोजर हे जो एक्सरे तारे बहुत सारा क्षति होता है ह्यूमन बॉडी रो। तापर यूजेस ऑफ एक्सरे आम डिस्कस करवा तो मेडिकल साइंस रे एक्सरे को यूज कराइए सर्जरी पाई सर्जरी। ओके, यूज्ड इन सर्जरी फॉर द डिटेक्शन ऑफ फ्रैक्चर डिजीज और डिजीज्ड ऑर्गन फॉरेन मैटर लाइक बुलेट स्टोन एगुड़ाक जानापी एगुड़ाक लोकेट करने एक्सरे यूज होता है। दे आर यूज इन ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर एंड स्किन डिजीज ऑल्सो। तापर इंजीनियरिंग रे एक्सरेज आर यूज इन डिटेक्टिंग फॉल्ट्स क्रैक्स फ्लॉज एंड गैस पॉकेट्स इन द फिनिश्ड मेटल प्रोडक्ट एंड इन हेवी मेटल सीट्स। इंजीनियरिंग रे मध्ये एटा यूज होता है सब काम रे। साइंटिफिक वर्क रे मध्ये एक्सरे यूज होता है क्रिस्टल स्ट्रक्चर को स्टडी करिया पई, कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल को स्टडी करिया पई एंड कस्टम डिपार्टमेंट एक्सरे यूज होता है फॉर डिटेक्शन ऑफ बैंड मटेरियल जोटा कि हिडन रखा जाए। तापर आम जब रेडियोएक्टिविटी विषय डिस्कस करवा तो हेनरी बैक्वारेल, मैडम क्यूरी, पीरे क्यूरी एगुड़ा रेडियोएक्टिविटी को डिस्कवर करते हैं जॉइंटली नोबेल प्राइज मिले। देन न्यूक्लियर फ्यूजन तो ऑलरेडी आम न्यूक्लियर साइंस चैप्टर पढ़ा फिर भी मुझे आपको कहीदेगी एटम बम इज बेस्ड ऑन न्यूक्लियर फ्यूजन मन रखु बट हाइड्रोजन बम इज बेस्ड ऑन न्यूक्लियर फ्यूजन है। देखो एटम बम इज बेस्ड ऑन न्यूक्लियर फ्यूजन, हाइड्रोजन बम इज बेस्ड ऑन न्यूक्लियर फ्यूजन मन रखु फ्यूजन फ्यूजन हाइड्रोजन फ्यूजन एटम बम फ्यूजन। तो यूरेनियम 235 एंड प्लूटोनियम 239 आर फ्यूजनेबल मटेरियल। यूरेनियम 235 एंड प्लूटोनियम 239 आर फ्यूजनेबल मटेरियल एंड न्यूक्लियर फ्यूजन वाज फर्स्ट डेमोन्स्ट्रेटेड बाय हालिन एंड फ्रिट्ज स्ट्रासमैन। तो न्यूक्लियर फ्यूजन क्या द्वारा डेमोन्स्ट्रेट होता हालिन एंड फ्रिट्ज स्ट्रासमैन द्वारा डिस्कवर्ड डेमोन्स्ट्रेट होता फर्स्ट टाइम पर। न्यूक्लियर फ्यूजन मैंने कौन होता है? न्यूक्लियर फ्यूजन रे टू और मोर लाइट न्यूक्ली कंबाइन होकर गोटे हेवियर न्यूक्लियस फॉर्म करती लाइक हाइड्रोजन मिसिकी हीलियम फॉर्मेशन करता है दैट इज नोन एज न्यूक्लियर फ्यूजन जोटा प्रत्येक स्टार रे होता है आम सन में होता है। फॉर द न्यूक्लियर फ्यूजन टेम्परेचर दरकार के 10
टू दि पावर 8 10 टू दि पावर 8 केल्विन टेम्परेचर दरकार माने केते हाई टेम्परेचर। हाइड्रोजन बम वाज मेड बाय अमेरिकन साइंटिस्ट इन 1952 एंड दिस वाज बेस्ड ऑन न्यूक्लियर फ्यूजन एंड इट इज 1000 टाइम्स मोर पावरफुल देन एटम बम। फ्यूजन इज मोर पावरफुल वा बुझिपारे, हाइड्रोजन बम इज मोर पावरफुल देन एटम बम मन रखु। तापर न्यूक्लियर रिएक्टर एंड एटमिक पाइल, देखो न्यूक्लियर रिएक्टर इज एन अरेंजमेंट इन व्हिच कंट्रोल्ड न्यूक्लियर रिएक्शन टेक्स प्लेस एंड एथिरे कौन होता है कंट्रोल न्यूक्लियर रिएक्शन होता है। एंड फर्स्ट न्यूक्लियर रिएक्टर वाज एस्टाब्लिश कौटी होता है चिकागो यूनिवर्सिटी रे अंडर द सुपरविजन ऑफ प्रोफेसर एडिको फर्मी मन रखु नाम। हेवी वाटर ग्राफाइड एंड बेरिलियम ऑक्साइड्स आर यूज्ड टू स्लो डाउन द फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन्स दैट्स व्हाई हेवी वाटर ग्राफाइड एंड बेरिलियम एगुड़ा कहे मॉडरेटर बिकॉज से स्लो डाउन करते फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन्स को। न्यूक्लियर रिएक्टर यदि यूज देखा तो इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस करते फ्रॉम एनर्जी रिलीज ड्यूरिंग फिशन फिशन जो एनर्जी रिलीज होता है से इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस करते एंड दे ऑल्सो प्रोड्यूस डिफरेंट आइसोटोप्स एंड दिस कैन बी यूज इन मेडिकल फिजिकल एंड एग्रीकल्चरल साइंस। तो डिफरेंट आइसोटोप प्रोड्यूस करते एंड अलग अलग साइंस यूज होता है। देयर आर सेवरल कंपोनेंट्स ऑफ न्यूक्लियर रिएक्टर जोड़ा कहे फिजनेबल U-235 एंड U-239 यूज होता है। फ्यूजनेबल U-235 एंड U-239 एटा यूज होता है न्यूक्लियर रिएक्टर में। मॉडरेटर डिक्रीजेस द एनर्जी ऑफ न्यूट्रॉन एंड सो दैट दे कैन फर्दर यूज फॉर फ्यूजन। तो तार जदि एनर्जी डिक्रीज करदेव तो पुणी थे फ्यूजन में यूज हो पारे। हेवी वाटर एंड ग्राफाइट ले मॉडरेटर एंड कंट्रोल रॉड्स गुड़ाक यूज होता है। कंट्रोल रॉड गुड़ाक कैडमियम ताकि और बोरन में कौन करती मेनली कंट्रोल रॉड गुड़ाक एब्जॉर्ब कर दिखती एक्सेस न्यूट्रॉन को जोटा प्रोड्यूस होता है फ्यूजन ऑफ यूरेनियम न्यूक्लियस द्वारा। तो एक्सेस न्यूट्रॉन को से एब्जॉर्ब कर देले पुणी चेन रिएक्शन आगे कंटिन्यू हो पार क्लियर। तापरे आमे नेक्स्ट चैप्टर देखिबा लॉज ऑफ मोशन न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन। फर्स्ट लॉ है न्यूटन, देखो न्यूटन तीन टा लॉ अच्छी। फर्स्ट लॉ है एवरीबॉडी मेंटेन्स इट्स इनिशियल स्टेट ऑफ रेस्ट और मोशन विथ यूनिफॉर्म स्पीड और ए स्ट्रेट लाइन यूनिफॉर्म स्पीड ऑन ए स्ट्रेट लाइन अनलेस एन एक्सटर्नल फोर्स एक्ट्स ऑन इट। मैं जेपर्यंत गोटे बॉडी उपर कौन सी प्रकार एक्सटर्नल फोर्स न पड़ी तो जब मूव करते मूव कर कंटिन्यूसली स्ट्रेट लाइन रे आउ जब स्टॉप थे रेस्ट थे रेस्ट ही थी मूव करना या गैलिलियस लॉ कहुए लॉ ऑफ इनर्शिया कहुए फर्स्ट लॉ को। फॉर एग्जांपल जंपिंग फ्रॉम ए स्लोली मूविंग ट्रेन और बस वन मस्ट रन फॉर ए शॉर्ट डिस्टेंस इन द डायरेक्शन ऑफ मोशन। यदि आप बस चढ़ार अच्छी मूविंग बस तेल आपको टी रन रन करा पड़ो कहीं रनिंग बॉडी में आपको रनिंग करके चढ़ाक पड़ो आप रनिंग बॉडी में चुपचाप छिड़ा होकर चढ़ले चढ़ापी चेषा कले पड़जे या फिर रनिंग बस रु उतरला टाइम ओल्लैला टाइम आपठी टी रन करके ओल्लैक पड़ो ना पड़जे बुझिपारे। दिस इज द एग्जांपल आउ भी बहुत सारे एग्जांपल अच्छे आप समेत जानी छुआ बेले पढ़ी थे सब जिन बस भितर आम जितने सडन बस ब्रेक मारे आम बॉडी आग को ही जाए बुझिपारे एंड सडन बस चलने आम बॉडी पछ को ही जाए ये जानी थे आप सब। नेक्स्ट देखिए आम सेकेंड लॉ। सेकेंड लॉ है द फॉर्म एक्टिंग ऑन एन ऑब्जेक्ट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द प्रोडक्ट ऑफ द मास ऑफ मास ऑफ द ऑब्जेक्ट एंड द एक्सेलरेशन प्रोड्यूस इट। द फोर्स एटा फॉर्म न फोर्स The force acting on an object, equals to mass into acceleration. इटा कहुछ सेकेंड लॉ हला। थर्ड लॉ कौन कहता है टू एवरी एक्शन देयर इज एन इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन एटा बहुत फेमस लॉ ऑफ न्यूटन। सो लाइक बोगीज ऑफ ट्रेन आर प्रोवाइडेड विद बफर टू अवॉइड सेवरल जर्क्स सीवियर जर्क्स ड्यूरिंग शंटिंग ऑफ ट्रेन्स एंड रॉकेट मूव्स अप ड्यू टू रिएक्शन ऑफ डाउनवर्ड इजेक्शन ऑफ गैस। ये सब है थर्ड लॉ बहुत जानी थे आप थर्ड लॉ विषय भलसे। नेक्स्ट चैप्टर है सर्कुलर मोशन। व्हेन एन ऑब्जेक्ट मूव्स अलोंग ए सर्कुलर पाथ इट्स मोशन इज कॉल्ड सर्कुलर मोशन। द एक्सटर्नल फोर्स रिक्वायर्ड टू एक्ट रेडियली इनवर्ड ओवर द सर्कुलर मोशन ऑफ द बॉडी इज कॉल्ड सेंट्रीपेटल फोर्स। द एक्सटर्नल फोर्स जोटा कि रेडियली एक्ट करुच्ची ताको गोटे सर्कुलर मोशन दरकार दैट इज नोन एज सेंट्रीपेटल फोर्स। एक्सटर्नल फोर्स जोटा दरकार दैट इज सेंट्रीपेटल फोर्स रेडियली इनवर्ड काम करुच्ची एंड सेंट्रीफ्यूगल फोर्स रेडियली आउटवर्ड काम करते हैं। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इज ए स्यूडो फोर्स बुझिपारे दैट इज इक्वल टू एन अपोजिट ऑफ द सेंट्रीपेटल फोर्स। क्रीम सेपरेटर सेंट्रीफ्यूगल डायर वर्कर एगुड़ा प्रिंसिपल ऑफ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स और प्रिंसिपल ऑफ सेंट्रीफ्यूगेशन काम करतापर है फ्रिक्शन। नेक्स्ट चैप्टर न फ्रिक्शन इज व्हाट इन द अपोजिंग फोर्स इट इज द अपोजिंग फोर्स दैट इज सेट अप बिटवीन द सर्फेस ऑफ कंटैक्ट ओके व्हेन वन बॉडी स्लाइड्स और रोल्स और टेंड्स टू डू सो ऑन द सर्फेस ऑफ अनदर बॉडी फ्रिक्शन अकर्स ओके एंड ड्यू टू द फ्रिक्शन वी आर एबल टू मूव ऑन द सर्फेस ऑफ द अर्थ।
ଫ୍ରିକ୍ସନ୍ କଲେ, ମାନେ ଫ୍ରିକ୍ସନ୍ ଗୋଟେ ସର୍ଫେସ୍ ଅଫ୍ କଣ୍ଟ୍ରାକ୍ଟ ସର୍ଫେସ୍ ଅଫ୍ କଣ୍ଟାକ୍ଟ ଏଣ୍ଡ ବଡ଼ି ସ୍ଲାଇଡ଼୍ କଲା ଟାଇମ୍ରେ ହେଇଥାଏ। ତ ଫ୍ରିକ୍ସନ୍ ଯୋଗୁଁ ହିଁ ଆମେ ଆର୍ଥ ଉପରେ ୱାକ୍ କରିପାରୁଛୁ ବା ଚାଲିପାରୁଛୁ। ତା'ପରେ ବ୍ରେକ୍ ବ୍ରେକ୍ ଯେଉଁ ଆପ୍ଲାଏ ହେଇଥାଏ ସେଥିରେ ମଧ୍ୟ ଫ୍ରିକ୍ସନ୍ର ରୋଲ୍ ଅଛି। ୱାଇଲ୍ ଆପ୍ଲାଇଙ୍ଗ ବ୍ରେକ୍ସ ଅନ୍ ଅଟୋମୋବାଇଲ୍ ଇଟ୍ ଷ୍ଟପ୍ ଡ୍ୟୁ ଟୁ ଫ୍ରିକ୍ସନ୍ ଓନ୍ଲି, ଫ୍ରିକ୍ସନ୍ ପାଇଁ ହିଁ ଷ୍ଟପ୍ ହେଇଥାଏ। ତା'ପରେ ପାସ୍କାଲ୍ ଲ ଅଫ୍ ପ୍ରେସର୍, ପାସ୍କାଲ୍ ଲ ଅଫ୍ ପ୍ରେସର୍ ବିଷୟରେ ଜାଣିଥାନ୍ତୁ। ହାଇଡ୍ରୋଲିକ୍ ଲିଫ୍ଟ, ହାଇଡ୍ରୋଲିକ୍ ପ୍ରେସ୍, ହାଇଡ୍ରୋଲିକ୍ ବ୍ରେକ୍ସ, ଦିଜ୍ ଅଲ୍ ଆର୍ ବେଷ୍ଟ ଅନ୍ ଦ ପାସ୍କାଲ୍ ଲ ଅଫ୍ ପ୍ରେସର୍। ଯଦି ଆମେ ଆର୍କିମେଡ଼ିସ୍ ପ୍ରିନ୍ସିପଲ୍ ବିଷୟରେ ଡିସ୍କସ୍ କରିବା, ତ ଏଇଟା ସମସ୍ତେ ଜାଣିଥିବେ ଲିକ୍ୱିଡ୍ ରିଲେଟେଡ୍ ପ୍ରିନ୍ସିପଲ୍ଟା ଏଇଟା। ୱେନ୍ ଏ ବଡ଼ି ଇଜ୍ ଇମର୍ସ ପାର୍ଟଲି ଅର୍ ହୋଲି ଇନ୍ ଏ ଲିକ୍ୱିଡ୍, ଦେୟାର ଇଜ୍ ଏନ୍ ଆପାରେଣ୍ଟ ଲସ୍ ଅଫ୍ ୱେଟ୍ ଅଫ୍ ଦ ବଡ଼ି ହୁଚ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଦ ୱେଟ୍ ଅଫ୍ ଦ ଲିକ୍ୱିଡ୍ ଡିସପ୍ଲେସ୍ ବାଇ ଦ ବଡ଼ି। ମାନେ ଯେତିକି ଆମେ ଗୋଟେ ଜାଗା କଭର୍ କରିବା ବା ପାଣି ଯେତିକି ବାହାରି ପଡ଼ିବ, ଗୋଟେ ଟପ୍ରେ ଆମେ ବସିଲେ ବା ଗାଧେଇଲେ ପାଣି ଯେତିକି ବାହାରି ପଡ଼ିବ, ସେଇ ପାଣି ସେତିକି ମାନେ ଯେତିକି ପାଣି ବାହାରିବ ତା'ର ଭଲ୍ୟୁମ୍ଟା ପାଣି ଯେତିକି ଲସ୍ ହେଇଛି ତା ସହିତ ସମାନ ହେଇଥାଏ। ଓକେ, ଆଣ୍ଡ ଦ ୱେଟ୍ ଅଫ୍ ୱାଟର୍ ଡିସପ୍ଲେସ୍ଡ ବାଏ ଆନ୍ ଆଇରନ୍ ବଲ୍ ଇଜ୍ ଲେସ୍ ଦେନ୍ ଦ ଇଟ୍ସ ଓନ୍ ୱେଟ୍। ଯେତିକି ମାନେ ଯେଉଁ ଡିସପ୍ଲେସ୍ କରିଥାଏ, ଯେତିକି ୱାଟର୍ ଡିସପ୍ଲେସ୍ କରୁଛି ଆଇରନ୍ ବଲ୍ଟା, ତା'ର ନିଜ ୱେଟ୍ରୁ କମ୍ ଥାଏ। ୱେଟ୍ ଅଫ୍ ୱାଟର୍ ଡିସପ୍ଲେସ୍ ବାଏ ଦ ଆଇରନ୍ ବଲ୍ ଇଜ୍ ଲେସ୍ ଦେନ୍ ଇଟ୍ସ ଓନ୍ ୱେଟ୍, ତା ନିଜ ୱେଟ୍ରୁ କମ୍ ଥାଏ। ୱେର୍ ଏଜ୍ ୱାଟର୍ ଡିସପ୍ଲେସ୍ ବାଏ ଇମର୍ସନ୍ ପୋର୍ସନ୍, ଇମର୍ସ ପୋର୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଏ ସିପ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଇଟ୍ସ ୱେଟ୍। ତ ଯେଉଁ ଇମର୍ସଡ୍ ପୋର୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଏ ସିପ୍ ଦ୍ୱାରା ଯେତିକି ୱାଟର୍ ଡିସପ୍ଲେସ୍ ହେବ ସେଟା ହେଲା ତା'ର ୱେଟ୍ ସହିତ ଏକ୍ଜାକ୍ଟଲି ସମାନ ଥାଏ। ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆର୍କିମେଡ଼ିସ୍ ପ୍ରିନ୍ସିପଲ୍। ନା ସୋ ସ୍ମଲ୍ ବଲ୍ ଅଫ୍ ଆଇରନ୍ ଅର୍ ଆଇରନ୍ ବଲ୍ ସିଙ୍କ୍ସ ଇନ୍ ୱାଟର୍, ବଟ୍ ଲାର୍ଜ ସିପ୍ ଫ୍ଲୋଟ୍ସ, ବିକଜ୍ ସେ ସେତିକି ଆମାଉଣ୍ଟ ୱାଟର୍କୁ ଡିସପ୍ଲେସ୍ କରିଦେଉଛି, କିନ୍ତୁ ଆଇରନ୍ ବଲ୍ଟା ବୁଡ଼ି ଯାଉଛି ବିକଜ୍ ସେ ତା'ର ୱେଟ୍ରୁ କମ୍ ୱାଟର୍ ଡିସପ୍ଲେସ୍ କରିପାରୁଛି। ବୁଝିପାରିଲେ? ଦ୍ୟାଟ୍ ସେ ବୁଡ଼ି ଯାଉଛି। ଏଇଟା କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍, ଏଇଟା ବୁଝିପାରିଲେ? ତ କାହିଁକି ବଡ଼ ବଡ଼ ସିପ୍ ବୁଡ଼ୁନି ପାଣି ଭିତରେ, କିନ୍ତୁ ଛୋଟ ଛୋଟ ଆଇରନ୍ ବଲ୍ଟା ବୁଡ଼ି ଯାଉଛି? କ୍ଲିଅର୍ ନା? ଏ ଫ୍ୟାଟ୍ ପର୍ସନ୍ ଇଜ୍ ୱିଲ୍ କ୍ୱିକ୍ଲି ଲର୍ନ୍ ଦ ସ୍ୱିମିଂ ଆଜ୍ କମ୍ପେୟାର୍ ଟୁ ଏ ସ୍ଲିମ୍ ପର୍ସନ୍, ବିକଜ୍ ହି ୱିଲ୍ ଡିସପ୍ଲେସ୍ ମୋର୍ ୱାଟର୍। ଯେ ଯେତିକି ବେଶୀ ୱାଟର୍ ଡିସପ୍ଲେସ୍ କରିବ ସେ ସେତିକି ଇଜିଲି ସ୍ୱିମ୍ କରିପାରିବ। ସୋ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ମୋର୍ ବାଲାନ୍ସଡ୍ ଆପଣ କହିପାରିବେ। ଦେନ୍ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଫିଲ୍ଡ ବେଲୁନ୍ ଫ୍ଲୋଟ୍ସ ଇନ୍ ୱାଟର୍, ବିକଜ୍ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଇଜ୍ ଲାଇଟର୍ ଦେନ୍ ଏୟାର। ଯେହେତୁ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଲାଇଟ୍ ଏୟାର୍ରୁ ଲାଇଟର୍ ଥାଏ, ଦ୍ୟାଟ୍ସ ୱାଇ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଫିଲ୍ଡ ବେଲୁନ୍ଟା ଏୟାର୍ରେ ଫ୍ଲୋଟ୍ କରିଥାଏ। ଆଣ୍ଡ ଏ ପର୍ସନ୍ କ୍ୟାନ୍ ଲିଫ୍ଟ ମୋର୍ ୱେଟ୍ ଇନ୍ ୱାଟର୍, ଏ ପର୍ସନ୍ କ୍ୟାନ୍ ଲିଫ୍ଟ ମୋର୍ ୱେଟ୍ ଇନ୍ ୱାଟର୍, ବିକଜ୍ ସେଇ ଜିନିଷଟା କିଛିଟା ୱାଟର୍କୁ ରିପ୍ଲେସ୍ କରିଥାଏ। ବୁଝିପାରିଲେ? ସୋ ତା'ର ଓଜନ କମ୍ ଲାଗିବ ୱାଟର୍ ଭିତରେ। ଆପଣ ସମସ୍ତେ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ବି କରିଥିବେ ଯେ ଆପଣ ଯେତେବେଳେ ପାଣିରେ କୌଣସି ଜିନିଷକୁ ଉଠାଇବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବେ ସେଟା ଆପଣଙ୍କୁ ଆହୁରି ହାଲକା ଲାଗିଥାଏ, ବିକଜ୍ ସେ କିଛିଟା ଜିନିଷ କିଛିଟା ୱାଟର୍ ତା ଜାଗାରେ ରିପ୍ଲେସ୍ କରିଥାଏ। ବୁଝିପାରିଲେ? ନେକ୍ସଟ ଚାପ୍ଟର ହେଲା ୱେଭ୍ ଚାପ୍ଟର। ୱେଭ୍ ଇଜ୍ ୱାଟ୍? ଏ ୱେଭ୍ ଇଜ୍ ଏ ଡିଷ୍ଟର୍ବାନ୍ସ, ଏ ୱେଭ୍ ଇଜ୍ ଏ ଡିଷ୍ଟର୍ବାନ୍ସ ହ୍ୱିଚ୍ ପ୍ରୋପାଗେଟ୍ସ ଏନର୍ଜି ଫ୍ରମ୍ ୱାନ୍ ପ୍ଲେସ୍ ଟୁ ଅଦର୍ ୱିଥଆଉଟ୍ ଦ ଟ୍ରାନ୍ସପୋର୍ଟେସନ୍ ଅଫ୍ ମ୍ୟାଟର୍। ୱେଭ୍ କ'ଣ? ୱେଭ୍ ଗୋଟେ ଡିଷ୍ଟର୍ବାନ୍ସ ଯେଉଁଟାକି ଏନର୍ଜିକୁ ପ୍ରୋପାଗେଟ୍ କରିଥାଏ ଗୋଟେ ଜାଗାରୁ ଆଉ ଗୋଟେ ଜାଗାକୁ, କୌଣସି ବି ଟ୍ରାନ୍ସପୋର୍ଟେସନ୍ ଅଫ୍ ମ୍ୟାଟର୍ ଏଥିରେ ହୁଏ ନାହିଁ। ମ୍ୟାଟର୍ ଟ୍ରାନ୍ସପୋର୍ଟେସନ୍ ବିନା ସେ ଏନର୍ଜିର ପ୍ରୋପାଗେସନ୍ କରିଥାଏ। ଦ୍ୟାଟ୍ସ ୱାଇଟ୍ ଇଜ୍ ଏ ଡିଷ୍ଟର୍ବାନ୍ସ। ନା ୱେଭ୍ସ ଆର୍ ବ୍ରଡ୍ଲି ଟୁ ଟାଇପ୍, ଗୋଟେ ହେଲା ମେକାନିକାଲ୍ ୱେଭ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋମାଗ୍ନେଟିକ୍ ୱେଭ୍। ମେକାନିକାଲ୍ ୱେଭ୍ସ ଆର୍ ଲଙ୍ଗିଚୁଡ଼ିନାଲ୍ ୱେଭ୍ ଆଜ୍ ୱେଲ୍ ଏଜ୍ ଟ୍ରାନ୍ସଭର୍ସ ୱେଭ୍। ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋମାଗ୍ନେଟିକ୍ ୱେଭ୍ସ ଆର୍ ଅଫ୍ ଫଲୋଇଙ୍ଗ୍ ଟାଇପ୍ସ, ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋମାଗ୍ନେଟିକ୍ ୱେଭ୍କୁ ନନ୍ ମେକାନିକାଲ୍ ୱେଭ୍ ମଧ୍ୟ କୁହାଯାଇଥାଏ। ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋମାଗ୍ନେଟିକ୍ ୱେଭ୍ ପ୍ରାଇମେରିଲି 7 ଟାଇପ୍ସ ଥାଆନ୍ତି, ହେଲା? ଦେଖନ୍ତୁ ସେଗୁଡ଼ାକ କ'ଣ। ଫାର୍ଷ୍ଟ ହେଲା ଗାମା ରେଜ୍, ତା'ପରେ ଏକ୍ସରେ, ୟୁଭି ରେ, ଭିଜିବଲ୍ ରେଡ଼ିଏସନ୍, ଇନଫ୍ରାରେଡ୍ ରେଜ୍, ସର୍ଟ ରେଡ଼ିଓ ୱେଭ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଲଙ୍ଗ୍ ରେଡ଼ିଓ ୱେଭ୍ସ। ସବୁଠୁ ହାଇଏଷ୍ଟ ଫ୍ରିକ୍ୱେନ୍ସି ଥାଏ ଗାମା ୱେଭ୍ସର ଆଣ୍ଡ ସବୁଠୁ ଲୋଏଷ୍ଟ ଫ୍ରିକ୍ୱେନ୍ସି ଥାଏ ଲଙ୍ଗ୍ ରେଡ଼ିଓ ୱେଭ୍ସର। ତା'ପରେ ଅଲ୍ ଆର୍ ଇନ୍ ଡିକ୍ରିଜିଂ ଅର୍ଡ଼ର୍, ଦେଖନ୍ତୁ ଅଲ୍ ଆର୍ ଇନ୍ ଡିକ୍ରିଜିଂ ଅର୍ଡ଼ର୍ ଅଫ୍ ଫ୍ରିକ୍ୱେନ୍ସି। ତା'ପରେ ନେକ୍ସଟ ଦେଖନ୍ତୁ, ଫଲୋଇଙ୍ଗ ୱେଭ୍ସ ଆର୍ ନଟ୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋମାଗ୍ନେଟିକ୍ ୱେଭ୍ସ। ଏଇ ଯେଉଁ ଆମେ 7ଟା ୱେଭ୍ ଦେଖିବା, ଦିଜ୍ ଆର୍ ନଟ୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋମାଗ୍ନେଟିକ୍ ୱେଭ୍ସ। ସେଗୁଡ଼ାକ କ'ଣ? ଯେଉଁଟା ନନ୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋମାଗ୍ନେଟିକ୍ ୱେଭ୍ ସେଗୁଡ଼ାକ ହେଲା କ୍ୟାଥୋଡ଼ ରେଜ୍, କ୍ୟାନାଲ୍ ରେ, ଆଲଫା ରେ, ବିଟା ରେ, ସାଉଣ୍ଡ ୱେଭ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଆମର ଅଲ୍ଟ୍ରାସୋନିକ୍ ୱେଭ୍ସ। ଲଙ୍ଗିଜୁନାଲ୍ ୱେଭ୍ସ ବିଷୟରେ ଆମେ ଯଦି ଡିସ୍କସ୍ କରିବା, ତାହେଲେ ଲଙ୍ଗିଜୁନାଲ୍ ୱେଭ୍ସ ଆର୍ ଦ ୱେଭ୍ସ ଇନ୍ ଦିସ୍ ଇନ୍ ୱିଚ୍ ଦ ପାର୍ଟିକିଲ୍ ଅଫ୍ ମିଡ଼ିୟମ୍ ଭାଇବ୍ରେଟ୍ସ ଇନ୍ ଦ ଡିରେକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ପ୍ରୋପାଗେସନ୍ ଅଫ୍ ୱେଭ୍। ପାର୍ଟିକିଲ୍ ସେଇ ଡିରେକ୍ସନ୍ରେ ଭାଇବ୍ରେଟ୍ କରିବ ଯେଉଁ ଡିରେକ୍ସନ୍ରେ କି ସେଇଟା ପ୍ରୋପାଗେଟ୍ ହେଉଛି, ମାନେ ଏମିତି ସିଧା ଭାଇବ୍ରେଟ୍ କରିବ। ଦ୍ୟାଟ୍ସ ୱାଇ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଲଙ୍ଗିଜୁଡ଼ିନାଲ୍। ଆଣ୍ଡ ୱେଭ୍ସ ଅଫ୍ ସ୍ପ୍ରିଙ୍ଗ୍ ଆଣ୍ଡ ଦ ସାଉଣ୍ଡ ୱେଭ୍ସ ଇନ୍ ଏୟାର୍ ଆର୍ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଅଫ୍ ଲଙ୍ଗିଜୁଡ଼ିନାଲ୍ ୱେଭ୍ସ। ସ୍ପ୍ରିଙ୍ଗ୍କୁ ଆପଣ ଯେତିକି ଟାଣିବେ, ଏମିତି ହେଇଥାଏ ନା, ଯେତିକି ଟାଣିବେ ସେ ପୁଣି ସେତିକି ୱାପସ୍ ଆସିଥାଏ, ମାନେ ଲଙ୍ଗିଜୁଡ଼ିନାଲି ଏଇଟା ଯାହା ବି ଚେଞ୍ଜେସ୍ ହେଇଥାଏ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଅ ଲଙ୍ଗିଜୁଡ଼ିନାଲ୍ ୱେଭ୍। କିନ୍ତୁ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ ୱେଭ୍ସରେ ପାର୍ଟିକଲ୍ ଅଫ୍ ମିଡ଼ିୟମ୍ ଭାଇବ୍ରେଟ୍ସ ପରପେଣ୍ଡିକୁଲାର୍ ଟୁ ଦ ଡିରେକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ପ୍ରୋପାଗେସନ୍। ତ ଡିରେକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ପ୍ରୋପାଗେସନ୍ ଯଦି ଏମିତି ପାର୍ଟିକଲ୍ ଭାଇବ୍ରେଟ୍ କରିବ ଏମିତି,
90 डिग्री पार्टिकल वाइब्रेट कर 90 डिग्री रे दैट इज द ट्रांसवर्स वेव है वेव्स ऑफ स्ट्रिंग अंडर टेंशन जमी आप गोटे स्ट्रिंग को गोटे सूता को गोटे रबर को आपत तरंग करेंगे मैं एमती जस्ट टाणीदे सेमती हो बुझिपारे दैट इज ट्रांसवर्स वेव क्लियर वेव्स ऑन द सरफेस ऑफ वाटर भी ट्रांसवर्स वेव आपड़े पानी रे कौन से गोटे टेका फोपाड़े एमती वेव्स जनरेट हे दैट इज ट्रांसवर्स वेव है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जदि आम देखा तो दे डू नॉट रिक्वायर एनी मीडियम ऑफ प्रोपगेशन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स गुड़ा को ट्रांसपोर्ट माने ट्रांसपोर्ट होगापी गोटे जगह गोटे जगह को जीवा कौन से मीडियम दरकार पड़े ना सो दिस कैन प्रोपगेट इवेन थ्रू वैक्यूम ऑल्सो दिस इज कॉल्ड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव लाइट रेडियो वेव एक्सरे दीज आर एग्जांपल ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स सातटा आम एग्जांपल देखिले हला दीज वेव्स प्रोपगेट विद द वेलोसिटी ऑफ लाइट माने वैक्यूम रे वेलोसिटी ऑफ लाइट रो अनुसार लाइट और वेलोसिटी रे से माने प्रोपगेट करथांती देन नेक्स्ट चैप्टर ला नेक्स्ट टॉपिक ला साउंड वेव आर लॉन्गिट्यूडिनल मैकेनिकल वेव्स ईस्ट ऑन देयर फ्रीक्वेंसी रेंज एंड साउंड वेव्स आर डिवाइडेड इनटू फॉलोइंग कैटेगरी हैला किसी कैटेगरी अच्छी बेस्ड ऑन सॉरी नॉट दिस इज ईस्ट बेस्ड ऑन हाँ बेस्ड ऑन देयर फ्रीक्वेंसी रेंज साउंड वेव्स आर डिवाइडेड इनटू फॉलोइंग कैटेगरी से गुड़ा कौन साउंड वेव्स व्हिच लाय इन द फ्रीक्वेंसी रेंज 20 Hz टू 20,000 Hz आर कॉल्ड ऑडिबल वेव 20,000 Hz भितर जो फ्रिक्वेन्सी था साउंड वेव ताको ऑडिबल वेव कहा जाए एंड साउंड वेव हैविंग लेस देन 20 Hz फ्रिक्वेन्सी को इन्फ्रासोनिक कहा जाए एंड ग्रेटर देन 20,000 Hz को अल्ट्रासोनिक कहा जाए अल्ट्रासोनिक वेव्स आर यूज फॉर सेंडिंग सिग्नल मेजरिंग द डेप्थ ऑफ द सी क्लीनिंग क्लॉथेस मशीनरी पार्ट्स रिमेनिंग लैम्प शॉट फ्रॉम चिमनी ऑफ फैक्ट्रीज एंड इन अल्ट्रासोनोग्राफी ये सब केस रे साउंड वेव यूज करा जाए तापर स्पीड ऑफ साउंड इज मैक्सिमम इन सॉलिड एंड मिनिमम इन गैसेस स्पीड ऑफ साउंड मैक्सिमम कोड़ी आपनकर सॉलिड रे एंड गैसेस रे मिनिमम नाउ व्हेन साउंड गोज फ्रॉम वन मीडियम टू अनदर मीडियम इट्स स्पीड एंड वेवलेंथ चेंजेस जितले साउंड वेव गोटे मीडियम आउ गोटे मीडियम को जाई थाए तार स्पीड एवं वेवलेंथ चेंज होई थाए किंतु मन रखंतु फ्रीक्वेंसी चेंज हुए नाही बुझिपारे फ्रिक्वेन्सी चेंज हुए ना स्पीड ऑफ साउंड रिमेन्स अनचेंज्ड बाय द इनक्रीज ऑफ और डिक्रीज ऑफ प्रेशर प्रेशर चेंज हेले बढ़े कमिले कौन सी भी चेंजेस हेले प्रेशर रे साउंड वेव बा स्पीड चेंज हुए ना यहाँ मन रखिए है ओके किंतु गोटे मीडियम आ गोटे मीडियम को जितने से जाए से तार स्पीड एंड वेवलेंथ चेंज होता है किंतु फ्रिक्वेन्सी चेंज हुए ना नाउ द स्पीड ऑफ साउंड इनक्रीज विद इनक्रीज इन टेम्परेचर टेम्परेचर बढ़े स्पीड ऑफ साउंड बढ़ी था एंड स्पीड ऑफ साउंड इज मोर इन ह्यूमिड एयर ह्यूमिड एयर रे स्पीड ऑफ साउंड बेसी एंड ड्राई एयर रे स्पीड ऑफ साउंड कम बिकॉज डेंसिटी ऑफ ह्यूमिड एयर इज लेस देन द डेंसिटी ऑफ ड्राई एयर डेंसिटी अपेक्षा ह्यूमिड एयर डेंसिटी कौन थाए लेस थाए दैट्स व्हाई जो लेस डेंस एयर थी सेठी बेसी स्पीड साउंड जाइपरिबो तापर किछ टर्म देखंतु जोटा कि इंपोर्टेंट एग्जाम रे आसी थाए इको इको माने कौन रिपीटेशन ऑफ साउंड ड्यू टू रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड वेव इज कॉल्ड एज इको बुझिपारे रिपीटेशन ऑफ साउंड ड्यू टू द रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड वेव्स इज कॉल्ड एन इको बुझिपारे साउंड वेव जो रिपीटेशन होता है इंटेंसिटी माने कौन इंटेंसिटी इज डिफाइंड एज अमाउंट ऑफ एनर्जी पासिंग नॉर्मली पर यूनिट एरिया हेल्ड अराउंड दैट पॉइंट पर सोर्स यूनिट टाइम इज नोन एज इंटेंसिटी सो इंटेंसिटी को कैसे डिफाइन करवा अमाउंट ऑफ एनर्जी पासिंग नॉर्मली पर यूनिट एरिया ओके दिस व्हिच हेल्ड अराउंड दैट पॉइंट फॉर सोर्स यूनिट टाइम पिच माने कौन पिच है आपंकर सेनसेसन ऑफ ए फ्रीक्वेंसी दैट इज कमनली रेफर्ड टू एज पिच ऑफ साउंड सेनसेसन ऑफ फ्रीक्वेंसी को कहता है पिच अमाउंट ऑफ एनर्जी को कहता है इंटेंसिटी एंड सोनार माने कौन इट स्टैंड्स फॉर साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग एंड इट इज यूज टू मेजर द डेप्थ ऑफ द सी सी डेप्थ जानापी कौन सी एनिमी सबमरीन एंड शिप रैक्स को लोकेट करने सोनार यूज कराइए नेक्स्ट है डॉपलर इफेक्ट कौन इट इज व्हाट इट इज इफ देयर इज ए रिलेटिव मोशन बिटवीन सोर्स एंड सोर्स ऑफ द साउंड एंड ऑब्जर्वर देन द अपेरेंट फ्रीक्वेंसी ऑफ साउंड हर्ड बाय द ऑब्जर्वर इज डिफरेंट फ्रॉम द एक्चुअल फ्रीक्वेंसी ऑफ साउंड एमिटेड बाय द सोर्स तो जितने गोटे रिलेटिव मोशन हो साउंड ऑफ स्पीड ऑफ सोर्स ऑफ साउंड दैन सोर्स साउंडटा ये आसूसी ऑब्जर्वर ये अच्छी भितर गोटे रिलेटिव मोशन जो होन द अपेरेंट फ्रीक्वेंसी ऑफ साउंड हर्ड बाय द ऑब्जर्वर इज डिफरेंट फ्रॉम द एक्चुअल फ्रीक्वेंसी जो फ्रीक्वेंसी आसो सर एक्चुअल फ्रीक्वेंसी अलग थी तो ये फिनोमेनन को कहा जाए था डॉपलर इफेक्ट नेक्स्ट चैप्टर है हमारा लाइट चैप्टर है लाइटा कौन एटा है गोटे फॉर्म ऑफ एनर्जी दैट इज प्रोपागेटेड एज इलेक्ट्रॉनिक वेव सॉरी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव लाइटा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स आकार में प्रोपागेट होता है इट इज द रेडिएशन व्हिच मेक्स आवर आई एबल टू सी लाइट रेडिएशन आमको आम आखि को देखापी
एवल करें एंड स्पीड है तर 3 × 10⁸ m/s 3 × 10⁸ m/s लाइट र स्पीड इट इज ए फॉर्म ऑफ एनर्जी एंड एटा को प्रकार वेव ट्रांसवर्स वेव इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स एंड ट्रांसवर्स वेव एंड लाइट आमर सन रु अर्थ को पहुँचाप के टाइम लगी था 8 min 19 s लगी था एंड द लाइट रिफ्लेक्टेड फ्रॉम मून टेक्स प्लेस 1 min 28 s टू रीच आर अर्थ ओके देन प्राइमरी कलर जो क्वेश्चन पचार लिखिए ब्लू ग्रीन एंड रेड सेकेंडरी कलर पचारे ये तीन टा कलर मिक्स हो बाकी जी कलर आम बाहर कर सब सेकेंडरी कलर सो द कलर प्रड्यूस बाय मिक्सिंग ऑफ टू प्राइमरी कलर को आम कही थो टू और मोर प्राइमरी कलर को आम कही थो सेकेंडरी कलर कम्प्लीमेंटरी कलर कौन एनी टू कलर व्वेन एडेड टू प्रड्यूस व्हाइट लाइट कौन से दुटा कलर को मिसाइल यदि व्हाइट लाइट प्रड्यूस हम ताको कहा कम्प्लीमेंटरी कलर ब्लू कलर स्काय कहीं देखा जाए यहाँ क्वेश्चन आसे लिखिए स्कैटरिंग ऑफ लाइट पर ब्लू कलर स्काय देखा जाए यहाँ टेस्ट सीरीज भी क्वेश्चन दिखाई बुझे नेक्स्ट द ब्रिलियंट रेड कलर ऑफ राइजिंग एंड सेटिंग सन इज ड्यू टू स्कैटरिंग ऑफ लाइट तो जो रेड कलर देखा जाए सन सूर्य उदय और सूर्य अस्त टाइम से कहीं स्कैटरिंग ऑफ लाइट पर देखो ह्यूमन आय विषय स्वस्थ दर्शन निम्नतम दूरता बा लिस्ट डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंग विजन ला 25 सेंटीमीटर मायोपिया शॉर्ट साइटेडनेस समीप दृष्टि दोष कौन होता है फार ऑब्जेक्ट दूर जिनस आम देखिपर ना खाली समीप दृष्टि ही आम रहा समीप जिनस को आम देखिपर क्लोज ऑब्जेक्ट को आम देखिपर दैट इज शॉर्ट साइटेडनेस मायोपिया हाइपरोपिया और हाइपरमेट्रोपिया या फिर लॉन्ग साइटेडनेस दूरदृष्टि दोष कौन होता है दूर जिनस को आम देखिपर पाक जिनस को देखिपर ना जो 40 वर्ष पर जो होता है लोक मूँ तो नियर ऑब्जेक्ट्स कैन नॉट सी क्लियर या हाइपरमेट्रोपिया कहा जाए आउ गोटे प्रेस बायोपिया जोटा कि एल्डर पर्सन मानकर फार एवं नियर आए नियर जिनस बहुत देखिपारती ना कैन नॉट सी क्लियर दैट इज प्रेस बायोपिया क्लियर तो ये तीन टा प्रकार डीज होता है ह्यूमन आय रे तापर नेक्स्ट देखो तो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट लाइट रिफ्लेक्शन केमी होता है व्वेन ए रे ऑफ लाइट फॉल्स ऑन ए बाउंड्री सेपरेटिंग टू मीडिया कम्स बैक इन टू द सन दिस फिनोमेनन इज कॉल्ड एज रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट तो जितेले रे ऑफ लाइटा कौन से गोटे बाउंड्री उपरे पड़ो जोटा कि दुटा मीडिया को सेपरेट करुच्ची एंड से रेटा पुणी वापस से ही सेम मीडियम को आसो ताको रिफ्लेक्शन कहा जाए कि रिफ्रैक्शन में कौन होता है रिफ्रैक्शन गोटे मीडियम आ गए मीडियम को जाए ओके एवं देखते रिफ्लेक्शन जब प्लेन मिरर हे कौन हम इफ एन ऑब्जेक्ट मूव्स टुवर्ड्स ए प्लेन मिरर विथ अ स्पीड वी रिलेटिव टू द ऑब्जेक्ट द मूव्स रिलेटिव टू द ऑब्जेक्ट द मूव्स टुवर्ड्स इट्स विथ अ स्पीड ऑफ 2v जब 2v स्पीड में जब गोटे ऑब्जेक्ट मूव कर तार इमेजा 2v स्पीड में वापस आसो टू सी हिज फुल इमेज इन ए प्लेन मिरर ए पर्सन रिक्वायर्ड ए मिरर एटलिस्ट हाफ ऑफ इट्स हाइट जदि आमको आम फुल फिगर देखियार अच्छी फुल इमेज देखियार अच्छे तो आम जी हाइट जी एच आम हाइट तो आमको वन बाय टू एच बाय टू रिरर दरकार पड़ो है मैंने जी आम हाइट 6 फिट तेल आमको 3 फिट रिरर दरकार पड़ो आम पूरा निजर इमेज देखापर है स्पेरिकाल मिरर दुटा टाइप रहा है गोटे कनकेव मिरर एंड गोटे कनवेक्स मिरर तो यहाँ बहुत डाउट था पाकर इमेज फॉर्म्ड बाय कनवेक्स मिरर देखो कनवेक्स मैंने एमती मिरर कनवेक्स मिरर मैंने आपणकर एमती थी गोटे स्पेरिकाल मिरर रि आप खंडे काटिले एंड जो लेप आपण जदि यड्रे लगे देन या कहो कनवेक्स मिरर दिस विल बी नॉन एज कनवेक्स मिरर ये साइड लाइट पड़ो है पार्ट्र जब अपोजिट साइड ये साइड जब आप लेप लगे तो सैड को कह कनकेव मिरर दिस इज कनवेक्स दिस इज कनकेव है इमेज फॉर्म बाय कनवेक्स मिरर इज ऑलवेज वर्चुअल इरेक्ट एंड डिमिनिश्ड वर्चुअल थी मानने रियल ना यहाँ इरेक्ट थी सीधा थी एंड डिमिनिश छोट देखा किंतु कनकेव मिरर ये जो देखो आपण जो मुझे जो बुझेली आउ थे भलसे बुझाऊँगी ये यहाँ है आपंकर ये पड़े कनवेक्स मिरर कह तो एमती पड़ो यहाँ है आपंकर जो मेन प्रिंसिपल एक्सिस ऑब्जेक्ट आसला एमती पड़े से तार इमेजा अपोजिट साइड फॉर्मेशन हम अपोजिट साइड फॉर्मेशन है दैट इज व्हाट वर्चुअल इरेक्ट सीधा अच्छी किंतु छोट थी ये बॉडी हाइट जो ये इमेज हाइट छोट रहा किंतु कनकेव मिरर में इपटू लाइट पड़ो एटा प्रिंसिपल एक्सिस लाइट एमती पड़ा तो यहाँ एमती आपटे आसवना यहाँ एमती जी है तो यहाँ दिस इमेज फॉर्मेशन सेम साइड रे हम इनवर्टेड होता है बुझिपारे कनकेव मिरर में जनरली रियल एंड इनवर्टेड मिरर इमेज आसी था
कनकेव मिरर को कहीं यूज कराइए कनकेव मिरर को सेविंग मिरर हिसाब से यूज कराइए रियल फेस देखा इनवर्टेड एंड रियल देन एज ए रिफ्लेक्टर फॉर द हेडलाइट्स ऑफ व्हीकल सर्च लाइट कनकेव मिरर यूज कराइए ऑप्थाल्मोस्कोप रे आई को एग्जामिन करने ईयर को एग्जामिन करने नोज को एग्जामिन करने डॉक्टर मैंने कनकेव मिरर यूज करते हैं एंड सोलार कुकर में कनकेव मिरर यूज कराइए बिकज पूरा लाइट रिफ्लेक्ट होम साइड में पड़ छोट जगह पड़ो है क्लीयर क्लीयर देखा आमको छोट जिनसटे कनकेव मिरर में कनभेक्स मिरर कौन होता है रियर व्यू मिरर में आम यूज करूँ इन द व्हीकल बिकज इट प्रोवाइड्स मैक्सिमम रियर फील्ड ऑफ व्यू एंड इमेज फॉर्म्ड इज ऑलवेज इरेक्ट से आम कनभेक्स मिरर यूज करूँ एंड सोलार रिफ्लेक्टर लैंप कनभेक्स मिरर यूज कराइए नेक्स्ट है रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट वी विल डिस्कस अबाउट द रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट सो द बेंडिंग रे ऑफ लाइट पासिंग फ्रॉम वन मीडियम टू अनदर मीडियम इज कॉल्ड एज रिफ्लेक्शन गोटे मीडियम रू आ गोटे मीडियम को जो लाइट गला जो बेंड होता है दैट इज नोन एज रिफ्रैक्शन व्वेन ए लाइट व्वेन रे ऑफ लाइट एंटर्स फ्रॉम वन मीडियम टू अदर मीडियम इट्स फ्रिक्वेन्सी एंड फेज डू नॉट चेंज मन रखुद फ्रिक्वेन्सी एंड फेज चेंज हुए ना कि वेवलेंथ एंड वेलोसिटी चेंज होता है जोद्वारा कि से बेंड होता है एंड ड्यू टू रिफ्रैक्शन फ्रॉम अर्थ एटमोस्फियर द स्टार्स एपियर्स टू ट्विंकलिंग जो स्टार रे आसूँ आम अर्थ एटमोस्फियर डिफरेन्ट डिफरेन्ट लेयर देखिए पास करुच्ची बारंबार बैंड होता है अलग अलग डायरेक्शन में दैट्स व्वे यहाँ आमको ट्विंकल देखा जाए बा ट्विंकलिंग स्टार रिजन है यहाँ बुझिपारे तो डेन्सर रेयर मीडियम को गले कमी होता है रेयर डेन्सर मीडियम को गले कमी होता है यहाँ आप समस्त जानते रेयर डेन्सर मीडियम को गले यहाँ जोटा अभिलम्ब थाए धनियंतु मैंने नर्माल थाए तार आड़क से टे बैंड होता है बुझिपारे धरनी एटा रेयर मीडियम जाऊँगी तो टी एम बैंड हे मुझे एमती ड्र करी एटा है आपको नर्माल लाइन देन एटा रेयर मीडियम एटा डेन्सर मीडियम तो यहाँ एमती न जाकिटा टी एम बैंड होता है नर्माल जोटा तार से आड़क बैंड होता है एंड उल्टा होते जो डेन्सर रेयर मीडियम को से कौन हम एटा जी नर्माल डेन्सर रू रेयर मीडियम को गला से अविलम्ब बा नर्माल टे दूरे जाए एवे जाए बुझिपाले से एमती जी कथा किंतु से टे दूरे जाए क्लीयर दिस इज द थिंग रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्लीयर ओके नाउ नेक्स्ट नेक्स्ट इज क्रिटिकल एंगल द एंगल ऑफ इंसिडेंस इन ए डेंसर मीडियम फॉर व्हिच द एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन इन रेयरर मीडियम बिकम्स 90 डिग्री इज कॉल्ड क्रिटिकल एंगल सो द एंगल ऑफ इंसिडेंस इन ए डेंसर मीडियम जो थे कि एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन इन रेयरर मीडियम 90 डिग्री होता कहुव क्रिटिकल एंगल बुझिपारे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कौन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन है मानने गोटे जितने लाइट जीव भितर को कौन सोर्स भितर को कौन से ऑब्जेक्ट भितर को सी बाहरी न पार है दैट इज टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन मैंने स्पार्कलिंग ऑफ डायमंड मिराज लूमिंग शाइनिंग ऑफ एयर बबल इन वाटर ऑप्टिकल फाइबर एगुड़ा सब मैंने टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन देखा मिलता है मैंने बारंबार रिफ्लेक्शन होता है बिकज से जो जो इंसीडेंट रे रो एंगल थी सेटा क्रिटिकल एंगल रू बेसी था ग्रेटर दैन 90 डिग्री हो गले से टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन शो कर क्लीयर देन आमर है पावर ऑफ लेंसेस पावर ऑफ लेंसेस पावर ऑफ लेंसेस इज इट्स कैपेसिटी टू डेविएट ए रे पावर ऑफ लेंसेस इज इट्स कैपेसिटी टू डेविएट ए रे इट इज मेजर एज द रेसिप्रोकल ऑफ द फोकल लेंथ इन मीटर्स सो पावर ऑफ लेंस गोटे इट्स कैपेसिटी टू डेविएट ए रे गोटे लेंस देते तार रे को डेविएट कर तार पावर को कहुता तार कैपेसिटी को कह पावर इट इज मेजर्ड एज रेसिप्रोकल ऑफ द फोकल लेंथ इन मीटर केमती मेजर कर पावर को रेसिप्रोकल ऑफ फोकल लेंथ माने वन बाय आपंकर फोकल लेंथ पावर ऑफ लेंस है वन बाय फोकल लेंथ एसआई यूनिट ऑफ पावर है डायोप्टर है डी डी डिनोट कर नेक्स्ट चैप्टर है इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म चार्ज इज द बेसिक प्रॉपर्टी एसोसिएटेड विद मैटर ड्यू टू व्हिच इट प्रोड्यूसेस एंड एक्सपीरियंस इलेक्ट्रिकल एंड मैग्नेटिक इफेक्ट बुझिपारे चार्ज कौन चार्ज है गोटे बेसिक प्रॉपर्टी जोटा कि मैटर सहित एसोसिएट होता जोटा कि प्रोड्यूस करता है एक्सपीरियंस करता है इलेक्ट्रिकल एंड मैग्नेटिक फील्ड देखो आप समेत जानते हैं सिमिलर चार्ज जो था परस्पर को रिपेल करता एंड अपोजिट चार्जेस परस्पर को अट्रैक्ट करता एंड एसआई यूनिट ऑफ चार्ज है कूलम तापर यदि आम कंडक्टर विषय डिस्कस करवा तो कंडक्टर्स आर दोज मटेरियल व्हिच अलाउ इलेक्ट्रिसिटी टू पास थ्रू देम कंडक्टर गुड़ा से ही मेटेरियल जो मैंने कि इलेक्ट्रिसिटी को अलाउ करते हैं पास होगापी एंड मेटल लाइक सिल्वर आयरन कॉपर अर्थ दिज ऑल एक्ट लाइक ए कंडक्टर एंड सिल्वर मन रखते इज द बेस्ट कंडक्टर सिल्वर इज द बेस्ट कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी क्लियर देन इन्सुलेटर कथा आम डिस्कस करवा तो इन्सुलेटर इलेक्ट्रिसिटी को पास होगापी दिए ना
ଲାଇକ୍ ଆପଣଙ୍କର ମେଟାଲ ଲାଇକ୍ ଉଡ଼୍ ପେପର୍ ମାଇକା ଗ୍ଲାସ୍ ଇବୋନାଇଟ୍ ଏଗୁଡ଼ାକ ହେଲେ ଇନ୍ସୁଲେଟର ଯେଉଁମାନେ କି ଆଲାଉ କରନ୍ତିନି ଇଲେକ୍ଟ୍ରିସିଟିକୁ ପାସ୍ ହେବା ପାଇଁ। ନେକ୍ସଟ ଚାପ୍ଟର ହେଲା ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ କରେଣ୍ଟ। ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ କରେଣ୍ଟର ୟୁନିଟ୍ ହେଲା ଆମ୍ପିୟର ଏଣ୍ଡ ଏଇଟା ହେଲା ଗୋଟେ ସ୍କେଲାର କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି। ଗୋଟେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ ବଲ୍ବ ମେକ୍ସ ଏ ବ୍ୟାଙ୍ଗ ୱେନ୍ ଇଟ୍ ଇଟ୍ ବ୍ରୋକେନ୍ ବିକଜ୍ ଦେର୍ ଇଜ୍ ଭ୍ୟାକ୍ୟୁମ୍ ଇନସାଇଡ୍ ଦ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ ବଲ୍। ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ ବଲ୍ରେ ଭ୍ୟାକ୍ୟୁମ୍ ଥାଏ। ୱେନ୍ ଦ ବଲ୍ବ ଇଜ୍ ବ୍ରୋକେନ୍ ଏୟାର୍ ରସେସ୍ ଆଟ୍ ଗ୍ରେଟ୍ ସ୍ପିଡ୍ ଫ୍ରମ୍ ଅଲ୍ ସାଇଡ୍ସ ଟୁ ଫିଲ୍ ଦ ଭ୍ୟାକ୍ୟୁମ୍ ଏଣ୍ଡ ସେଥିପାଇଁ ବ୍ୟାଙ୍ଗ ହୋଇଥାଏ। ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ ବଲ୍ ଯେତେବେଳେ ଫାଟିବ ଗୋଟେ ବ୍ୟାଙ୍ଗ ଶୁଣିବାକୁ ମିଳିଥାଏ। ଦ ରସିଂ ଅଫ୍ ଏୟାର୍ ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ ଏଣ୍ଡ ନଏଜ୍ ଜେନେରାଲି ରେଫର୍ ଟୁ ଆଜ୍ ଦ ବ୍ୟାଙ୍ଗ। ଆଣ୍ଡ ତାପରେ ସଣ୍ଡ ଗୋଟେ କ'ଣ ସଣ୍ଡ ଇଜ୍ ହ୍ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ଏ ସଣ୍ଡ। ସଣ୍ଡ ଇଜ୍ ଏ ୱାୟାର୍ ଅଫ୍ ଭେରି ସ୍ମଲ୍ ରେଜିଷ୍ଟାନ୍ସ। ଦେନ୍ ଆପଣ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଥିବେ ଗାଲଭାନୋମିଟର। ଗାଲଭାନୋମିଟର କ୍ୟାନ୍ ବି କନଭର୍ଟେଡ୍ ଇନ୍ ଟୁ ଏମିଟର ବାଇ କନେକ୍ଟିଂ ଏ ସଣ୍ଡ ପାରାଲାଲ୍ ଟୁ ଇଟ୍। ଗୋଟେ ସଣ୍ଡକୁ ପାରାଲାଲ୍ କନେକ୍ସନ୍ କଲେ ସଣ୍ଡ ମାନେ କ'ଣ ଭେରି ସ୍ମଲ୍ ରେଜିଷ୍ଟାନ୍ସର ୱାୟାର୍, ତାକୁ ଯଦି ଆମେ ପାରାଲାଲି କନେକ୍ସନ୍ କନେକ୍ଟ କରିବା ଏମିଟର ସହିତ, ଦେନ୍ ଗାଲଭାନୋମିଟର ସରି ଏମିଟର ସହିତ ଯେତେବେଳେ ମାନେ ଗାଲଭାନୋମିଟର ସହିତ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ସଣ୍ଡକୁ ପାରାଲାଲ୍ କନେକ୍ସନ୍ କରିବା ତାହେଲେ ଏମିଟର ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ ହେବ। ଏଣ୍ଡ ଯଦି ଆମେ ଗାଲଭାନୋମିଟର ସହିତ ଯଦି ଆମେ ଗୋଟେ ଭେରି ହାୟର୍ ରେଜିଷ୍ଟାନ୍ସକୁ ସିରିଜ୍ରେ କନେକ୍ଟ କରିବା ଦେନ୍ ଭୋଲ୍ଟ ମିଟର ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ ହେବ। ମନେ ରଖନ୍ତୁ ଗାଲଭାନୋମିଟର ସହିତ ଯଦି ଆମେ ସ୍ମଲ୍ ରେଜିଷ୍ଟାନ୍ସକୁ ବା ସଣ୍ଡକୁ ଯଦି ପାରାଲାଲ୍ କନେକ୍ସନ୍ କରିବା ତାହେଲେ ଏମିଟର ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ ହେବ। ଏଣ୍ଡ ଗାଲଭାନୋମିଟର ସହିତ ଯଦି ଆମେ ଭେରି ହାୟର୍ ରେଜିଷ୍ଟାନ୍ସର ଗୋଟେ ୱାୟାର୍କୁ ସିରିଜ୍ରେ କନେକ୍ସନ୍ କରିବା ତାହେଲେ ଭୋଲ୍ଟ ମିଟର ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ ହେବ। ସୋଡିୟମ୍ ଆଣ୍ଡ ମର୍କ୍ୟୁରି ଷ୍ଟ୍ରିଟ୍ ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍ ଲାଇଟ୍ ଅଫ୍ ଡ୍ୟୁ ଟୁ ଆଟମିକ୍ ଏମିସନ୍। ଆଟମିକ୍ ଏମିସନ୍ ପାଇଁ ସୋଡିୟମ୍ ଆଣ୍ଡ ମର୍କ୍ୟୁରି ଷ୍ଟ୍ରିଟ୍ ଲାଇଟ୍ସ ସୋଡିୟମ୍ ଆଣ୍ଡ ମର୍କ୍ୟୁରି ଷ୍ଟ୍ରିଟ୍ ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍ ଲାଇଟ୍ ଅଫ୍ ହୋଇଥାନ୍ତି। ଦ ପର୍ପଜ୍ ଅଫ୍ ଚୋକ୍ ଓଏଲ୍ ଇନ୍ ଫ୍ଲୋରୋସେଣ୍ଟ ଇଜ୍ ଟୁ ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ ହାଇ ଭୋଲ୍ଟେଜ୍। ଚୋକ୍ ଓଏଲ୍ର ପର୍ପଜ୍ କ'ଣ ଫ୍ଲୋରୋସେଣ୍ଟରେ ହାଇ ଭୋଲ୍ଟେଜ୍ ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ କରିବା ପାଇଁ ହେଲା, ହାଇ ଭୋଲ୍ଟେଜ୍ ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ କରିଥାଏ। ଟୁ ଆୟୋନାଇଜ୍ ଦ ଗ୍ୟାସ୍ ଇନ୍ ଦ ଟ୍ୟୁବ୍ ରିକ୍ୱାର୍ଡ ଫର୍ ହାଇ କରେଣ୍ଟ ଟୁ ଫ୍ଲୋ ଥ୍ରୁ ଫିଲାମେଣ୍ଟ। ରିକ୍ୱାର୍ଡ ଫର୍ ହାଇ କରେଣ୍ଟ ଟୁ ଫ୍ଲୋ ଥ୍ରୁ ଫିଲାମେଣ୍ଟ। ଦେନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିଜମ୍। ନ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିଜମ୍ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଥିବେ, ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ପ୍ରପର୍ଟି ସମସ୍ତେ ଜାଣିଥିବେ, ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଭେରି ଇଜି ଫର୍ ଏଭ୍ରିୱାନ୍। ନାଓ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଆମେ ଟର୍ମ ଦେଖିବା ଡାଇମାଗ୍ନେଟିକ୍ ସବଷ୍ଟେନ୍ସ। ଡାଇମାଗ୍ନେଟିକ୍ ସବଷ୍ଟେନ୍ସ ଯେତେବେଳେ ଦେଖନ୍ତୁ ଡାଇମାଗ୍ନେଟିକ୍ ସବଷ୍ଟେନ୍ସ ମାନେ କ'ଣ, ୱେନ୍ ଦିସ୍ ସବଷ୍ଟେନ୍ସ ପ୍ଲେସ୍ଡ ଇନ୍ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଫିଲ୍ଡ ଦେ ଆକ୍ୟୁଅର୍ ଫିବୁଲ୍ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିଜମ୍ ଅପୋଜିଟ୍ ଟୁ ଦ ଡିରେକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଫିଲ୍ଡ। ମାନେ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ସବଷ୍ଟେନ୍ସ ଗୁଡ଼ାକ ସେହି ସବଷ୍ଟାନ୍ସ ଯେଉଁମାନେ କି ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଫିଲ୍ଡରେ ରହିଲେ ସେମାନେ ଗୋଟେ ଫିବୁଲ୍ ମାନେ କିଛି ମାତ୍ରାରେ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିଜମ୍ ଏକ୍ୱାର୍ କରନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଫିଲ୍ଡର ଅପୋଜିଟ୍ ଡିରେକ୍ସନ୍ରେ ଏକ୍ୱାର୍ କରନ୍ତି ସେମାନେ। ତ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ହେଲା ଗୋଲ୍ଡ, ଡାଇମଣ୍ଡ, କପର୍, ୱାଟର୍, ମର୍କ୍ୟୁରି। ତାପରେ ପାରାମାଗ୍ନେଟିକ୍ ସବଷ୍ଟେନ୍ସ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ତାହେଲେ ସେମାନଙ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଫିଲ୍ଡରେ ସେମାନେ ରଖାଯାଏ ସେମାନେ ସେମାନେ ମଧ୍ୟ କିଛି ମାତ୍ରାରେ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିଜମ୍ ଏକ୍ୱାର୍ କରନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଇନ୍ ଦ ଡିରେକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଫିଲ୍ଡ ମାନେ ଯେଉଁ ଡିରେକ୍ସନ୍ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଫିଲ୍ଡ ଲାଇନ୍ସ ଥିବ ସେଇ ଡିରେକ୍ସନ୍ରେ ତାଙ୍କର ବି ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିଜମ୍ ସେମାନେ ଏକ୍ୱାର୍ କରନ୍ତି, ଲାଇକ୍ ଆଲୁମିନିୟମ୍, ସୋଡ଼ିୟମ୍ ଆଣ୍ଡ ଆପଣଙ୍କର ମ୍ୟାଙ୍ଗାନିଜ୍। ଦେନ୍ ଫେରୋମାଗ୍ନେଟିକ୍ ସବଷ୍ଟାନ୍ସ। ଫେରୋମାଗ୍ନେଟିକ୍ ସବଷ୍ଟାନ୍ସକୁ ଯେତେବେଳେ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଫିଲ୍ଡରେ ରଖାଯାଏ ସେମାନେ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗଲି ମ୍ୟାଗ୍ନେଟାଇଜ୍ଡ ହୋଇଯାଆନ୍ତି ଇନ୍ ଦ ଡିରେକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଫିଲ୍ଡ ଲାଇକ୍ ଆଇରନ୍, କୋବାଲ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ନିକେଲ୍। ତାପରେ ଆଉ ଗୋଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଟର୍ମ ହେଲା କ୍ୟୁରି ଟେମ୍ପରେଚର। କ୍ୟୁରି ଟେମ୍ପରେଚର ଅର୍ କ୍ୟୁରି ପଏଣ୍ଟ ଇଜ୍ ଦ ଟେମ୍ପରେଚର ଆଟ୍ ହ୍ୱିଚ୍ ସର୍ଟେନ୍ ମେଟେରିଆଲ୍ ଲୁଜ୍ ଦେୟାର ପରମାନେଣ୍ଟ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ପ୍ରପର୍ଟି। ଯେଉଁମାନେ ନିଜର ପରମାନେଣ୍ଟ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ପ୍ରପର୍ଟି ଗୋଟେ ସର୍ଟେନ୍ ଟେମ୍ପରେଚରରେ ହରାଇଥାନ୍ତି ସେହି ଟେମ୍ପରେଚରକୁ କୁହାଯାଇଥାଏ କ୍ୟୁରି ଟେମ୍ପରେଚର। ଓକେ, ଆଣ୍ଡ ଟୁ ବି ରିପ୍ଲେସ୍ଡ ବାଇ ଇଣ୍ଡ୍ୟୁସ୍ଡ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିଜମ୍। ଓକେ, ଅଲସୋ ଇଣ୍ଡ୍ୟୁସ୍ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିଜମ୍ ଦ୍ୱାରା ସେମାନେ ରିପ୍ଲେସ୍ଡ ମଧ୍ୟ ହୋଇଥାନ୍ତି। କ୍ଲିଅର? ଦେନ୍ ହେଲା ଚାରି ପ୍ରକାର ଲାଇନ୍ ଅଛି। ଗୋଟେ ହେଲା ଆଇସୋଗୋନିକ୍ ଲାଇନ୍, ଦେନ୍ ଆଇସୋକ୍ଲିନିକ୍ ଲାଇନ୍, ଏକ୍ଲିନିକ୍ ଲାଇନ୍ ଆଣ୍ଡ ଆଇସୋଡାଇନାମିକ୍ ଲାଇନ୍। ଆଇସୋଗୋନିକ୍ ଲାଇନ୍ ମାନେ କ'ଣ, ଦିଜ୍ ଆର୍ ଲାଇନ୍ସ ଅନ୍ ଦ ଅର୍ଥ ସର୍ଫେସ୍ ଏଲଙ୍ଗ୍ ହୁଇଚ୍ ଡିକ୍ଲାଇନେସନ୍ ହାଜ୍ ଦ ସେମ୍ କନ୍ଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଭାଲ୍ୟୁ। ଆଙ୍ଗଲ୍ ଅଫ୍ ଡିକ୍ଲାଇନେସନ୍ ଯଦି ସେମ୍ କନ୍ଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଭାଲ୍ୟୁ ରହିବ ଦେନ୍ ସେହି ଲାଇନ୍କୁ କୁହାଯିବ, ଯେଉଁଟାକି ଆର୍ଥ ସର୍ଫେସ୍ ଉପରେ ଅଛି, ଆଇସୋଗୋନିକ୍ ଲାଇନ୍। ବୁଝିପାରିଲେ? ଆର୍ଥ ସର୍ଫେସ୍ ଉପରେ ଥିବା ଲାଇନ୍ ଗୁଡ଼ାକ ଯାହାର କି ଡିକ୍ଲାଇନେସନ୍ର କନ୍ଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଭାଲ୍ୟୁ ରହିବ ତାକୁ କୁହାଯିବ ଆଇସୋଗୋନିକ୍ ଲାଇନ୍। ଆଣ୍ଡ ଯଦି ଲାଇନ୍ ଏଲଙ୍ଗ୍ ହୁଇଚ୍ ଦ ଡିକ୍ଲାଇନେସନ୍ ଜିରୋ ରହିବ ତାକୁ ଏଗୋନିକ୍ ଲାଇନ୍ କୁହାଯାଏ। ସେପରି ଭାବରେ ଆଇସୋକ୍ଲିନିକ୍ ଲାଇନ୍ ମାନେ ହେଲା ଇମାଜିନାରୀ ଲାଇନ୍ ଅନ୍ ଦ ଅର୍ଥ ସର୍ଫେସ୍ କନେକ୍ଟିଂ ପଏଣ୍ଟସ୍ ୱେର୍ ଦ ଅର୍ଥ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଫିଲ୍ଡ ଆଜ୍ ସେମ୍ ଏଙ୍ଗଲ୍। ଦୁଇଟା ଜାଗାରେ ଯଦି ଅର୍ଥର ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଫିଲ୍ଡର ସେମ୍ ଏଙ୍ଗଲ୍ ଥିବ ଦେନ୍ ବୋଥ୍ ପଏଣ୍ଟକୁ ଯେଉଁ ଲାଇନ୍ କନେକ୍ଟ କରିବ ତାକୁ ଆଇସୋକ୍ଲିନିକ୍ ଲାଇନ୍ କୁହାଯାଏ। କିନ୍ତୁ ଏକ୍ଲିନିକ୍ ଲାଇନ୍ ଗୋଟେ ଅଛି, ହେଲା, ଦ ଏକ୍ଲିନିକ୍ ଲାଇନ୍ ଇଜ୍ ଦ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଇକ୍ୱେଟର୍, ଯେଉଁଥିରେ କି ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ଫିଲ୍ଡ ଇଜ୍ ଇନକ୍ଲାଇନ୍ ନାଇଦର୍ ନର୍ଥ ନର୍ ସାଉଥ୍। ମାନେ ପୁରା ଆପଣ କହିପାରିବେ ଯେ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଜିରୋ ଡିଗ୍ରୀ ଟାଇପ୍ର ଆପଣ କହିପାରିବେ, କୌଣସି ଡିରେକ୍ସନ୍ରେ ସେ ଇନକ୍ଲାଇନ୍ ହୋଇନାହିଁ, କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଅଛି ଗୋଟେ ପଏଣ୍ଟ, ହେଲା, ତ ତାକୁ କୁହାଯାଏ ଏ କ୍ଲିନିକ୍ ଲାଇନ୍। ସୋ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଏ ସ୍ପେଶିଆଲ୍ କେସ୍ ଅଫ୍ ଆଇସୋକ୍ଲିନିକ୍ ଲାଇନ୍। ଆଣ୍ଡ ତାପରେ ଆଇସୋଡାଇନାମିକ୍ ଲାଇନ୍, ଆଇସୋଡାଇନାମିକ୍ ଲାଇନ୍ ମାନେ ହେଲା ଏ ଲାଇନ୍ ଅନ୍ ଅନ୍ ଏ ମ୍ୟାପ୍ କନେକ୍ଟିଂ ପଏଣ୍ଟସ୍ ଅଫ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ଥ।
of the earth magnetic field. So a line on a map connecting points equal strength of the earth magnetic field ko jo connect karuchi jo jagare magnetic field ra strength saman thibo sei semti dita point ko jo line connect karuchi taku kuha jauchi isodynamic line. Next chapter la surface tension and capillarity or capillary action. देखो समस्त जानते हो सोप वगैरह सरफेस टेंशन वगैरह आप समस्त जानते लुब्रिकेटिंग ऑयल कथा यदि आम कह लुब्रिकेटिंग ऑयल इजिली स्प्रेड ही जाए ऑल पार्ट्स बिकॉज ऑफ द लो सरफेस टेंशन पानी उपर यदि आम लुब्रिकेटिंग ऑयल को पकेवा तो पूरा पूरी भाव में स्प्रेड ही जाए कहीं तरह सरफेस टेंशन बहुत कम था नाउ डर्टेड गेट रिमूव जो डर्ट था मैला जो था कपड़े लगी था दे गेट रिमूव व्हेन डिटर्जेंट्स आर एडेड व्हाइल वाशिंग क्लॉथ बिकॉज सरफेस टेंशन ऑफ वाटर इज रिड्यूस्ड तो जितने आम डिटर्जेंट एड कर वाटर रे क्लॉथ गुड़ाक वाश कला से टाइम कौन होता है डिटर्जेंट एड कले सरफेस टेंशन वाटर रिड्यूस हो जाए जोद्वारा कि इजिली डर्टा से रिमूव हो जाए देन द एब्जॉर्प्शन ऑफ इंक बाय ब्लोटिंग पेपर इज ऑल्सो इज ड्यू टू कैपिलरी एक्शन फर्स्ट दुटा केस आम देखे दैट वाज ड्यू टू सरफेस टेंशन किंतु एब्जॉर्प्शन ऑफ इंक ऑन ए ब्लोटिंग पेपर is due to capillary action and the supply of water to the leaves at the top or even a tall tree okay leaves at the top of even a tall tree is due to capillary action eta bhi capillary action dwara hei tha root ru sidha top tree ro leaf ku tip ku jauchi ko process re capillary action process re to surface tension capillarity samaste bhalse janithibe heat chapter bisay discuss kariba then unit of heat hela cgs unit of heat hela apanangar calorie and fps unit hela british thermal unit apanangar याको बी टी एच यू कह ब्रिटिश थर्मल यूनिट कह बट कैलोरी है तर सी जी एस यूनिट है क्लीयर बुझिपारे एंड तर जब आम एसआई यूनिट देखा जूल हम एसआई यूनिट सो नेक्स्ट इज एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर है माइनस 273 केल्विन मन रखते माइनस 273 केल्विन को एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर कह वन कैलोरी इक्वल्स टू 4.2 जूल वन कैलोरी इक्वल्स टू 4.2 जूल and is the specific heat is the amount of heat per unit mass required to raise the temperature by 1 degree celsius specific heat mane kon specific heat mane amount of heat jota ki gote unit mass ku raise kariya pai hala raise kariya pai 1 degree celsius raise kariya pai jeti ki heat darkar padithe gote amount mane jeti ki amount of heat darkar padithe gote unit mass ku 1 degree raise kariya pai taku कह जाए स्पेसिफिक हिट कंसीडर 1 केजी ऑफ वाटर एट 0 डिग्री कंसीडर 1 केजी ऑफ वाटर एट 0 डिग्री व्हेन इट इज हीटेड फ्रॉम 0 डिग्री सेल्सियस इट एक्चुअली कंट्रैक्ट्स रेदर देन एक्सपांडिंग है जिते 1 केजी ऑफ वाटर 0 डिग्री रे हीट होता है एक्चुअली कौन होता है से कंट्रैक्ट होता है रेदर देन एक्सपांडिंग अप टू 4 डिग्री पर्यंत से कंट्रैक्ट करता है तो वॉल्यूम वाटर मिनिमम कोटि था 4 डिग्री रे बिकॉज़ 0 डिग्री रु 4 डिग्री हवा पर्यंत कंट्रैक्शन करी था तापर एक्सपेंशन करे तो मैक्सिमम कंट्रैक्शन बा मिनिमम वॉल्यूम वाटर 4 डिग्री रे था बियॉन्ड 4 डिग्री सेल्सियस वाटर स्टार्ट एक्सपेंडिंग एंड दिस बिहेवियर ऑफ वाटर बिटवीन 0 टू 4 डिग्री को हाय था एनोमालस एक्सपेंशन ऑफ वाटर बिकॉज गरम को एक्सपैंड हवा कथा कि एक्सपैंड करू नहीं सेति में आको एनोमालस एक्सपेंशन ऑफ वाटर को हाय था क्लियर न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग गोटे बहुत इंपोर्टेंट ए लॉ कही था जे द रेट ऑफ चेंज ऑफ टेम्परेचर ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज प्रोपोर्शनल टू द डिफरेंस बिटवीन इट्स ओन टेम्परेचर एंड द एम्बिएंट टेम्परेचर दैट इज टेम्परेचर ऑफ द सराउंडिंग माने रेट ऑफ चेंज ऑफ टेम्परेचर गोटे ऑब्जेक्टर प्रोपोर्शनल ही की थाए का सहित डिफरेंस बिटवीन निजर टेम्परेचर माइनस जो सराउंडिंग टेम्परेचर ता सहित प्रोपोर्शनल ही थाए बोली कहा जाए है दैट इज न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग क्लियर होर फ्रॉस्ट गोटे टर्म अच्छी होर फ्रस्ट इज द रिवर्स प्रोसेस ऑफ सब्लिमेशन सब्लिमेशन रिवर्स प्रोसेस को कहते हैं होर फ्रस्ट मन रखिपारे आपड़ सब्लिमेशन एक्चुअली कौन होता है सब्लिमेशन सॉलिडटा डायरेक्टली लिक्विड स्टेट को न जाकि सीधा गैसीय स्टेट को जाए दैट इज कॉल्ड सब्लिमेशन है क्लीयर सॉलिड टू डायरेक्ट गैस हो जाए एंड आपंकर नॉर्मल प्रोसेस रे जीवो सॉलिड टू लिक्विड हे तो यहाँ कह जाए लिक्विफिकेशन है लिक्विड रू गैस को गैसीफिकेशन आपड़ जानते क्लियर एंड गैस रु लिक्विड को सॉरी गैस रु लिक्विड को लिक्विफिकेशन कहा जाए सॉलिड रु लिक्विड को कहा जाए मेल्टिंग सॉलिड रु लिक्विड को कहा जाए मेल्टिंग लिक्विड रु गैस को कहा जाए वेपोराइजेशन गैस रु लिक्विड को कहा जाए आपंकर लिक्विफिकेशन एंड लिक्विड रु सॉलिड को कहा जाए फ्रीजिंग ये समस्त आप जानते डायरेक्टली सॉलिड रु गैस हाँ कहा जाए सब्लिमेशन है एंड गैस रु सॉलिड को डिपोजिशन कहा जाए बा होर फ्रस्ट भी ठीक कहा जाए है बुझे आम जो डिपोजिशन कहूँ दैट इज ऑल्सो नोन एज होर फ्रस्ट गैस रु सॉलिड डायरेक्टली हे तापर देखो किसी मेजरिंग यूनिट और मेजरमेंट यूनिट
फर्स्ट ला एंगस्ट्रॉम, एंगस्ट्रॉम इज अ यूनिट फॉर मेजरिंग लेंथ, लेंथ को मेजर करने पे एंगस्ट्रॉम यूज कराया जाता है। एंगस्ट्रॉम यूनिट इज फॉर मेजरिंग लेंथ ऑफ लाइट वेव्स। बैरल फॉर मेजरिंग लिक्विड, वन बैरल इज इक्वल्स टू 31.5 gallons ऑफ और 7,326.5 cubic inches वन बैरल मैंने थी। जस्ट अपन मन रखी थी बेटा। केबल, केबल माने फॉर मेजरिंग लेंथ ऑफ द केबल एंड इट इज अबाउट 183 meters इन लेंथ। तापर कैरेट माने हला मेजरिंग प्रेशियस स्टोन लाइक गोल्ड, इट इज ऑल्सो मेजर फॉर द प्यूरिटी ऑफ गोल्ड एलॉय। फैथम, फैथम टा डेप्थ ऑफ वाटर मेजर करने एंड वन फैथम इज इक्वल्स टू 4 inches। देन नॉट, नॉट टा सीप र स्पीड मेजर करने की एन ओटी नॉट है। तापर नेक्स्ट किसी कन्वर्जन फैक्टर देखूँ मास आउ डेंसिटी रो। 1 kg इक्वल्स टू 1000 gram इक्वल्स टू 6.02 unit। 1 sludge इक्वल्स टू 14.6 kg। 1 unit इक्वल्स टू 1.66 kg। ओके, लेंथ एंड वॉल्यूम, 1 meter इक्वल्स टू 100 cm इक्वल्स टू 39.4 inch इक्वल्स टू 3.28 feet। बुझी पारे क्लियर। एंड 1 mile इक्वल्स टू 1.61 km इक्वल्स टू 5,280 feet। 1 inch इक्वल्स टू 2.454 cm। 1 nanometer इक्वल्स टू 10 angstrom कही पारी। 1 nanometer इक्वल्स टू 10 angstrom एंड देन 1 picometer इक्वल्स टू आपणकर जस्ट मीटर लिखाई है। 1 picometer इक्वल्स टू 1000 femtometer हे। पिकोमीटर मैंने -12 रही थे बा 1/10^12 बा 10^-12 कही पारे। 1 picometer इक्वल्स टू 10^-12 meter एंड फेमटोमीटर मीटर इक्वल्स टू 10^-15 meter। तो 3 0 आप बसईदेवे तो कैसे हम 1 picometer इक्वल्स टू 1000 femtometer हे। तर 1 light इक्वल्स टू 9.46 × 10^15 meter हे। एंड एटा एंड लास्ट जो लिखा है दिस इज रॉन्ग, मुझे करेक्ट करके आपको पीडीएफ देवी। पीडीएफ देखे आपंकर ये पर्सन टा जो भूल भाल टी कि टाइप हो जाए करेक्ट हो। नेक्स्ट तापर देखो एंगुलर मेजर केमती करा जाए। 1 meter per second इक्वल्स टू 3.28 feet per second और 2.24 miles per hour। 1 kilometer hour इक्वल्स टू 0.621 miles per hour और 0.278 meters per second। देन फोर्स एंड प्रेसर यूनिट देखो 1 lb ओके इक्वल्स टू 4.45 newton। ओके 1 lb इक्वल्स टू 4.45 newton। lb माने एक्चुअली पाउंड है। 1 pound इक्वल्स टू 4.45 newton। तरह 1 ton इक्वल्स टू 2000 pound। 1 pascal इक्वल्स टू 1 newton per meter square और 10 dyne per centimeter square और 1.45 pound per inch square है पर इंच स्क्वायर। देन 1 atmospheric प्रेशर इक्वल्स टू 1.01 × 10^5 एट 10^5 हो 10^5 pascal इक्वल्स टू 14.7 pound per inch square और 76 cm इन एजी कॉलम। एटा है डिफरेंट कन्वर्जन यूनिट जहाँ भी भूलभाल अच्छे मुझे रेक्टिफाई करके आपको देवी। तापर देखो इंपोर्टेंट साइंटिफिक मेजरमेंट्स कौन कौन इंपोर्टेंट साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स इंस्ट्रूमेंट मैंने मेजरमेंट करने कौन कौन इंपोर्टेंट साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स अच्छे जो फिजिक्स आसी थाए ता विषय में डिस्कस करवा। फर्स्ट ला एक्यूमुलेटर, एक्यूमुलेटर रे इलेक्ट्रिकल एनर्जी स्टोर ही थाए। अल्टीमीटर रे, अल्टीमीटर इज यूज इन एयरक्राफ्ट फॉर मेजरिंग अल्टीट्यूड। एमीटर इज यूज फॉर मेजरिंग इलेक्ट्रिकल करंट इन एम्पियर्स। एनीमोमीटर इज यूज फॉर मेजरिंग स्ट्रेंथ ऑफ द विंड। ऑडियोमीटर इज यूज फॉर मेजरिंग इंटेंसिटी ऑफ विंड। ऑडियोफोन इज यूज फॉर इंप्रूविंग द इम्परफेक्ट सेंस ऑफ योर हियरिंग। बैरोमीटर इज यूज फॉर मेजरिंग एटमोस्फेरिक प्रेशर। बाइनोकुलर इज एन ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट डिजाइन फॉर मैग्निफाइड व्यू ऑफ डिस्टेंस ऑब्जेक्ट बाय बोथ आईज साइमल्टेनियसली। बोलोमीटर इज टू मेजर हीट रेडिएशन। कार्डियोमीटर इज फॉर रिकॉर्डिंग द हार्ट मूवमेंट। कैलोरीमीटर फॉर मेजरिंग द क्वांटिटी ऑफ हीट। क्रोनोमीटर इज अ क्लॉक दैट कीप्स वेरी एक्यूरेट टाइम एज द वन दैट इज यूज टू डिटरमाइन लॉन्गिट्यूड एट ए सी। बुझीपाले ये क्लॉकटा क्रोनोमीटरटा सी रे लॉन्गिट्यूड को डिटरमाइन मध्य करि था। ओके एंड देन कैलोरीमीटर, कैलोरीमीटरटा है इंटेंसिटी ऑफ कलर को मेजर कंपेयर करने। कम्यूटेटर इज एन इंस्ट्रूमेंट टू चेंज और रिमूव द डायरेक्शन ऑफ एन इलेक्ट्रिक करंट इन ए डायनामो।
ओके इन डायनामो यूज टू कन्वर्ट अल्टरनेटिंग करंट टू डायरेक्ट करंट कम्यूटेटर यूज कराई था। साइक्लोट्रोन है स्टडिंग द प्रॉपर्टीज ऑफ एटम बाय स्मैशिंग देम। तो एटम रो प्रॉपर्टी जानिया पे साइक्लोट्रोन यूज कराई था। डायनामो कौन? डायनामो गोटे डिवाइस फॉर कन्वर्टिंग मैकेनिकल एनर्जी इंटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी। डायनामोमीटर इज एन इंस्ट्रूमेंट फॉर मेजरिंग द इलेक्ट्रिकल पावर। इलेक्ट्रोस्कोप इज एन इंस्ट्रूमेंट फॉर डिटेक्टिंग द प्रेजेंस ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज। एंडोस्कोप इज टू एग्जामिन इंटरनल पार्ट ऑफ द बॉडी। फैथोमीटर इज फॉर मेजरिंग डेप्थ ऑफ द ओशन। गैल्वेनोमीटर इज फॉर डिटेक्टिंग एंड मेजरिंग इलेक्ट्रिक करंट। हाइग्रोमीटर इज फॉर मेजरिंग लेवल ऑफ ह्यूमिडिटी। फोनोग्राफ इज फॉर रिप्रोड्यूसिंग साउंड। पायरोमीटर इज फॉर मेजरिंग वेरी हाई टेम्परेचर। क्वार्ट्ज क्लॉक इज ए हाईली एक्यूरेट क्लॉक यूज इन एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशन एंड अदर प्रेसीजन वर्क। देन राडार एथिरे रेडियो एंगल डिटेक्शन रेंज इज यूज टू डिटेक्ट। ओके राडार फुल फॉर्म कौन? रेडियो एंगल डिटेक्शन एंड रेंज है इज यूज टू डिटेक्ट द डिरेक्शन एंड रेंज ऑफ अप्रोचिंग एरोप्लेन बाय मीन्स ऑफ रेडियो माइक्रोवेव्स। तो राडार फुल फॉर्म जानपारे रेडियो एंगल डिटेक्शन एंड रेंज यार फुल फॉर्म है डिटेक्ट कौन करता है डिरेक्शन एंड रेंज ऑफ एन अप्रोचिंग एरोप्लेन बाय मीन्स ऑफ रेडियो माइक्रोवेव। एंड रेडियोमीटर एन इंस्ट्रूमेंट फॉर मेजरिंग एमिशन ऑफ रेडिएंट एनर्जी। द रेडियो माइक्रोमीटर इज एन इंस्ट्रूमेंट फॉर मेजरिंग हीट रेडिएशन। रेन गॉज इज एन इंस्ट्रूमेंट फॉर मेजरिंग रेनफॉल। रेक्टिफायर इज एन इंस्ट्रूमेंट यूज फॉर द कन्वर्सन ऑफ एसी इंटू डीसी। रिफ्रैक्टोमीटर इज एन इंस्ट्रूमेंट यूज टू मेजर द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ए सब्सटेंस। रेजिस्टेंस थर्मोमीटर इज यूज फॉर डिटरमाइनिंग द इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस ऑफ कंडक्टर्स। सालिनोमीटर ए टाइप ऑफ हाइड्रोमीटर यूज टू डिटरमाइन द कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्ट सॉल्यूशन बाय मेजरिंग देयर डेंसिटी। ओके कंसंट्रेशन सॉल्ट सॉल्यूशन को मेजर करने पर सालिनोमीटर यूज कराई था। सिस्मोमीटर और सिस्मोग्राफ इज एन अपैरेटस फॉर मेजरिंग और रिकॉर्डिंग अर्थक्वेक शॉक। सेक्सटेंट फॉर गाइडिंग शिप और सर्वेइंग लैंड। स्पेक्ट्रोस्कोप इज एन इंस्ट्रूमेंट यूज फॉर स्पेक्ट्रम एनालिसिस। स्पीडोमीटर आप समझते जानते हैं व्हीकल लगी था टू रजिस्टर द स्पीड। स्पेरोमीटर फॉर मेजरिंग कर्वेचर ऑफ सरफेस। स्पिग्मोमानोमीटर फॉर इंस्ट्रूमेंट यूज टू डिटेक्ट ब्लड प्रेशर इन ए ह्यूमन बॉडी। डॉक्टर मैंने यूज करते हैं या बीपी अपैरेटस कहते हैं। स्पिग्मोफोन इज एन इंस्ट्रूमेंट विथ द हेल्प ऑफ विच पल्स बीट मेक्स ए साउंड। एंड स्प्रिंग बैलेंस समस्त जानते हैं वेट मेजर करने। स्टेरियोस्कोप इज यूज टू व्यू टू डायमेंशनल पिक्चर। स्टेथोस्कोप समस्त जानते हैं डॉक्टर मैंने यूज करती टू हियर एंड एनालाइज हार्ट एंड लंग साउंड। स्ट्रोबोस्कोप इज यूज टू वेरीफाई यूज टू व्यू रेपिडली मूविंग ऑब्जेक्ट स्ट्रोबोस्कोप। टैकोमीटर इज एन इंस्ट्रूमेंट यूज इन मेजरिंग स्पीड्स ऑफ एरोप्लेन्स एंड मोटर बोट्स। टेलीप्रिंटर इज एन इंस्ट्रूमेंट रिसीव्स एंड सेंड्स टाइप्ड मैसेज फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर। टेलीस्कोप इट व्यू डिस्टेंस ऑब्जेक्ट इन स्पेस। थियोडोलाइट मेजर्स हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल एंगल्स। ट्रांजिस्टर इज ए स्मॉल डिवाइस विच मे बी यूज टू एम्पलीफाई करेंट्स एंड परफॉर्म अदर फंक्शन यूजली परफॉर्म बाय ए थर्मियोनिक वाल्व। एंड वर्नियर इज एन एडजस्टेबल स्केल। वर्नियर के लिए आप जानते एडजस्टेबल स्केल फॉर मेजरिंग स्मॉल सब डिविजन ऑफ स्केल। विस्कोमीटर फॉर मेजरिंग विस्कोसिटी। वोल्टमीटर फॉर मेजरिंग पोटेंशियल डिफरेंस और वोल्टेज बिटवीन टू पॉइंट्स। यूडोमीटर को आम रेन गज भी कहीपर। सो आम फर्स्ट जो सब्जेक्ट आपंकर अच्छी जीएस रे ओपीएससी सिविल सर्विस है ओपीएससी ईडब्ल्यू है अलग कौन से एग्जाम है फिजिक्स पोर्सन आम कम्प्लीट डिस्कस कले। नेक्स्ट भिडियो आम आम जो मास्टर भिडियो हम से आम क्विकली समराइज करवा केमिस्ट्री को इन डिटेल तापर बायोलोजी जैन सब सब्जेक्ट आम डिटेल डिस्कस करवा। तो फ्रेंड्स पुणी देखा नेक्स्ट भिडियो कितु जदि आपम कम्प्लीट कोर्स ना चाहते कम्प्लीट स्टडी मटेरियल ना चाहते टेस्ट सीरीज पेन ड्राइव कोर्स कौन से भी कोर्स ना चाहते आपर यही ह्वाट्सअप नंबर आमको कंटाक्ट करी आमर कोर्स नहीं पारे पेनड्राइव कोर्स वगैरह मध्य कंप्लीट कोर्स ओपीएससी सिविल सर्विस एवेलेबल अच्छी। तो फ्रेंड्स पुणी देखा आम नेक्स्ट वीडियो रे। धन्यवाद।